السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محترم حضرات و خواتین یہ پروگرام جمعہ بعد سے لے کر اب تک بڑے ہی کامیابی کے ساتھ اپنی راہ پر گامزن ہے اور اس پروگرام کی آخری نشست کے آخری مقرر جن کا عنوان ہے گھر کی اصلاح میں خواتین کا کردار بڑا ہی اہم موضوع ہے وقت کی ضرورت ہے خاص طور سے جو فیملیز والے ہیں ان کے لیے یہ اہم موضوع اور ان لوگوں کے لیے بھی جو بھی بیچلر ہیں اس ناحیے سے کہ گھر کی اصلاح جو کرنے کے لیے آئے گی اس کا معیار اس کے انتخاب کا معیار کیا ہونا چاہیے ممکن ہے کہ اس ناحیے سے بھی کچھ باتیں آپ کے سامنے آئیں اس لیے آپ تمام بھائیوں سے خواتین سے بھی گزارش ہے کہ شانتی کے ساتھ امن و سکون کے ساتھ آپ حضرات مسجد میں تشریف رکھیں اور اس موضوع پر خطاب کرنے کے لیے معروف و مشہور شخصیت کسی تعارف کے محتاج نہیں شرق جدہ دعوی سینٹر سے جو ہندوستان کے حیدرآباد سے جن کا تعلق ہے اور کافی دعوتی سرگرمیاں ماشاءاللہ الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے شیخ کی بڑھ چکی ہیں ابھی ہندوستان کے اندر کافی پروگرام شیخ کے ہو رہے ہیں ابھی بھی بالکل پچھلے ہفتے میں ہی شیخ انڈیا سے تشریف لائے ہیں الحمدللہ اللہ رب العالمین شیخ کے حسنات کو قبول فرمائے آپ کی کاوشوں کو قبول فرمائے آپ کو صحت تندرستی دے آپ کے علم و عمل میں برکت دے میں بغیر کسی تاخیر کے فضیلت الشیخ یاسر الجابری حفظہ اللہ جو آپ کے بیچ میں تشریف فرما ہے اور اس موضوع پر خطاب کرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں میں موصوف سے بڑے ہی ادب اور احترام کے ساتھ گزارش کرتا ہوں آئیں اور اپنے عنوان کی وضاحت فرمائیں عوام سے مستفید خطاب فرمائیں جزاکم اللہ خیرا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسولہ الامین اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون یا ایہا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منہا زوجہا وبث منہما رجالا کثیرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله سبحانه وتعالى يا ايها الذين امنوا قوا انفسكم واهليكم نارا وقودها الناس والحجاره وقال تعالى اذ قالت امراه عمران رب اني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني انك انت السميع العليم فلما وضعتها قالت ربي إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب عن عمر بن العاص رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته وذكر منهم والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها الحديث كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تمام تعریف
सबसे पहले और आखिर और हमेशा उस अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए जिस अल्लाह तबारक व तआला ने हम सब को दुनिया में इसलिए पैदा किया कि हम उसकी इबादत करें और उसके साथ किसी को शरीक न करें, उस पर ईमान लाएं, उसके अहकाम की पाबंदी करें। सुभानअल्लाह व बिहम्दिही सुभानअल्लाहिल अज़ीम, सलातो सलाम इसके बाद अल्लाह के आखिरी नबी इमामुल अंबिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात ग्रामी पर कि जिनको रब ताला ने आखिरी नबी रहमत वाले नबी दाई इला तौहीद माही अनिल कुफ्र व शिर्क बनाकर मबूद फरमाया, जो दुनिया में आए, जिन्होंने दुनिया वालों को एक दीन दिया, अल्लाह का सच्चा दीन इस्लाम, वाज़ह रोशन समझ में आने वाला, अपनी ज़िम्मेदारी को कमा हक़ अदा कर दिया, एक वाज़ह रोशन समझ में आने वाले दीन पर अपनी उम्मत को छोड़ गए। जैसा कि आपने ख़ुद अपनी हदीस में इसका ज़िक्र फरमाया, तरकतुकुम अलल बैदा लैलुहा कनहारिहा ला यज़िगु अन्हा इल्ला हालिक, मैं एक वाज़ह रोशन दीन पर तुम्हें छोड़कर जा रहा हूँ जिसकी रात भी दिन के जैसे रोशन है, जो इससे हटेंगे वो बर्बाद और बर्बाद और हलाक हो जाएंगे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد। इस हमद व सलात के बाद जिम्मेदाराने प्रोग्राम मोहतरम उलमाए कराम मुअज्जज बुजुर्गों नौजवान साथियों प्यारे बच्चों और खसूसी तौर पर पर्दानशीन इस्लामी माँ और बहनों, खसूसी तौर पर इसलिए कि मौजू से ताल्लुक रखता है, अल्लाह से ये मेरी दुआ है कि अल्लाह तबारक व ताला हम सब को इल्म और अमल की तौफीक अता फरमाएँ, आमीन। मुझे जो मौजू दिया गया है घरों की इस्लाह में औरतों का किरदार, एक घंटा दस मिनट यह टाइम है इंशाल्लाह हमारा, तो हम पूरी कोशिश करेंगे कि इस टाइम में अपनी पूरी गुफ्तगू को ख़त्म करें आपकी खिदमत में इंशाल्लाह। मोहतरम सामईन, अल्लाह तबारक व ताला ने हम सब को दुनिया में पैदा किया, बेकार नहीं पैदा किया, हमारी ज़िंदगियों का मकसद है। अल्लाह ने फरमाया, अफहसिबतुम अन्नमा खलकनाकुम अबथा व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन, क्या तुम ये गुमान करते हो, तुम ये समझते हो कि तुमको यूं ही बेकार पैदा किया गया है और तुम लौट कर हमारी तरफ नहीं आओगे। मालूम यह हुआ कि इंसान को बेकार नहीं पैदा किया गया, ना मर्द को ना औरत को, उनकी ज़िंदगी का एक बुनियादी मकसद है और वह मकसद अल्लाह की इबादत है। वमा खलकतुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियबुद, यह चीज़ कभी नहीं भूलनी चाहिए कि हमारी ज़िंदगी का एक बुनियादी मकसद अल्लाह अज़्ज़ा व जल की इबादत है, और यह इबादत तौहीद पर मुनहसर हो, इखलास के साथ की जाए, और यही माना है मफहूम है ला इलाहा इल्लल्लाह का। इसी की तरफ दावत देने के लिए हर कौम और मिल्लत में पैगंबर को बेबूस किया गया, जैसा कि अल्लाह ने फरमाया, वलकद बअथना फी कुल उम्मत रसूला अन इबदुल्लाह वज्तनिबुत तागूत, हर उम्मत में एक रसूल को भेजा गया जो इस बुनियादी मकसद की तरफ दावत देने के लिए, जो ज़िंदगी का मकसद है, अन इबदुल्लाह वज्तनिबुत तागूत, कि अल्लाह की इबादत करो और तागूत से अपने आप को बचाओ। ये हम सब का बुनियादी ज़िंदगी का मकसद है और इसी की सबसे पहले पूछ होगी और इसी पर कामयाबी का दारोमदार है। औरतों का रोल घरों की इस्लाह में, अल्लाह ने जैसे मर्द को पैदा किया वैसे औरत को पैदा किया, मर्द को भी ज़िम्मेदार बनाया, औरत को भी ज़िम्मेदार बनाया। पहली बुनियादी बात जहन में रखिए, औरतें भी ज़िम्मेदार हैं, ये नहीं समझना कि ज़िम्मेदारी सिर्फ उलमा की है, दुआत की है, मर्दों की है। उलमा की ज़िम्मेदारी अपनी जगह, मर्दों की ज़िम्मेदारी अपनी जगह, काम करने वालों की ज़िम्मेदारी अपनी जगह, घर में मौजूद ख़वातीन की भी ज़िम्मेदारी है, वो भी ज़िम्मेदार हैं। इस पहली बुनियादी बात को जहन में रखिए, ज़िम्मेदार हैं। अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लम की एक बड़ी जामे हदीस है जो सही बुखारी और दीगर कुतुब में वारिद हुई है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसमें सबको बताया कि तुम सब ज़िम्मेदार हो और सबको एहसास दिलाया उनकी ज़िम्मेदारी का। फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कुल्लुकुम रा व कुल्लुकुम मसऊलुन अन रायतिही, तुम सब ज़िम्मेदार हो और तुम सब अपनी अपनी ज़िम्मेदारी के मुतालिक सवाल किए जाओगे, पूछे जाओगे।
उसके बाद इस उमूमियत के बाद एक एक का जिक्र किया, बादशाह का जिक्र किया, इमाम उल वक्त का जिक्र किया, खलीफतुल मुस्लिमीन का जिक्र किया। अल इमाम राइन व मसूल अन रायतिही, बादशाह जिम्मेदार है अपनी जिम्मेदारी के मुताबिक पूछा जाएगा, मर्द अपने घर का जिम्मेदार है अपनी जिम्मेदारी के मुताबिक पूछा जाएगा, खादिम अपने माल के अपने आका के माल का जिम्मेदार है जहाँ जो वो काम करता है अपनी जिम्मेदारी के मुताबिक पूछा जाएगा। तो वहीं पर औरत का भी जिक्र फरमाया प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها, ये बुखारी के अल्फाज हैं। मुस्नद अहमद में दूसरा लफ्ज आया है في بيت بعلها وولدها, अपने शोहर के घर की और अपने बच्चों की। रिवायतें मुख्तलिफ है, अलहदीफ यफस्सिर बादुहु बादा के कायदे के तहत इन रिवायतों को सामने रखने से मालूम होता है कि औरत को भी बताया गया कि औरत अपने शोहर के घर की और घर के बच्चों की जिम्मेदार है। वह मसूलतुन अन रायतिहा, और इस जिम्मेदारी के मुतालिक पूछी जाएगी। आखिर में हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कुल्लुकुम रा व कुल्लुकुम मसूल रायती, तुम सब जिम्मेदार हो और तुम सब अपनी जिम्मेदारी के मुतालिक पूछे जाओगे। इस हदीस शरीफ से दो बातें औरतों के मुतालिक मालूम हुई, नंबर एक कि औरत जिम्मेदार है, नंबर दो कि इस जिम्मेदारी के मुतालिक अलकियामत के दिन वो पूछी जाएगी। कौन पूछेगा, कौन सवाल करेगा? वो अल्लाह जिस पर औरत को ईमान है, वो अल्लाह जो अर्श पर मुस्तवी है, वो अल्लाह जो असमी है हर चीज़ को सुनता है, वो अल्लाह जो अलीम है हर चीज़ को जानता है, वो अल्लाह जो अलबसीर है हर चीज़ को देखता है, वो अल्लाह जो कादिर है हर चीज़ पर, वो अल्लाह जो बहुत ज़्यादा अपने बंदों पर रहम करता है, वो अल्लाह जिसकी पकड़ बहुत सख्त है, सख्त अजाब देने वाला भी है, वो अल्लाह रब्बुल आलमीन सवाल करेगा औरत से। तो मालूम हुआ इस हदीस से कि जिम्मेदार है औरत। जब औरत को यह बात मालूम हो गई कि वो जिम्मेदार है, किस चीज की? घर की जिम्मेदार है। तो यहां इस बात को भूलना नहीं चाहिए कि उसको इस जिम्मेदारी का एहसास हो, हिस हो, बेहिसी की जिंदगी ना गुजारे कि मुझे तो बस शौहर के लिए पकाना है, खिलाना है, कपड़े धोना है, उनकी खिदमत करनी है, बच्चों को पालना पोसना है, पकाना खिलाना है, बस खत्म। नहीं, इससे आगे भी है, उस जिंदगी के हक को अदा करना, दीन सीखना, दीन पर अमल करना, शौहर का तआवुन करना, शौहर अगर दीन में है तो उसका तआवुन करना, अगर वो दुनिया में है तो उसको दीन की तरफ रगबत दिलाना, बच्चों का मिजाज दीनी बनाना, घर के माहौल को दीनी बनाना, ये सब जिम्मेदारी है। अगर जिम्मेदारी का एहसास खत्म हो जाएगा, बेहिसी की जिंदगी गुजारी जाएगी, तो फिर औरत अपनी जिम्मेदारी को अदा नहीं करेगी। लिहाजा जरूरी है कि खवातीन अपनी जिम्मेदारी को समझें, अपनी जिम्मेदारी का एहसास पैदा करें और अल्लाह से डरें, अल्लाह से दुआएं करें कि उनको उनकी जिम्मेदारी का महक़ अदा करने की तौफीक मिल जाए। शायर कहता है, किसकी आंखों में समाया है शियार अगियार, किसकी आंखों में समाया है किसकी आंखों में समाया है शियार अगियार, हो गई किसकी निगाह तर्ज़ सलफ से बेजार, कल्ब में सोच नहीं रूह में एहसास नहीं। जिम्मेदारी का एहसास, कल्ब में सोच नहीं रूह में एहसास नहीं, कुछ भी पैगाम मोहम्मद का तुम्हें पास नहीं। मालूम हुआ इंसान जिम्मेदारी को समझे और कमा हक़ उस जिम्मेदारी को अदा करे। मोहतरम सामईन, इसके बाद औरत कैसे अपनी जिम्मेदारी को अदा करेगी, हकूक़ कैसे पूरे करेगी, उसके लिए उसका दीनदार होना ज़रूरी है। अगर आप गौर करें, देखिए हम बात किसकी कर रहे हैं, मौजू क्या है हमारा, घरों के माहौल में औरत की जिम्मेदारी। तो घर का माहौल दीनदार दीन वाला बनाना, औरत अपनी जिम्मेदारी को समझे अदा करे, इसके लिए औरत का दीनदार होना ज़रूरी है। शरीयत इस्लामिया ने, देखिए घर कब बनता है, उसकी एक बुनियादी चीज़ है निकाह। पहले जोड़े होते हैं, फिर घर बसाए जाते हैं, औलाद होती है, फिर तरबियत होती है या इस्लाह होती है। शरीयत इस्लामिया ने इस बात का हुक्म दिया, पहली ईंट ही सही रखी जाए। पहली ईंट, तवज्जो मेरी तरफ रखे, पानी जूस वगैरह चाय वगैरह सब आएगा आपके पास इंशाल्लाह। तवज्जो इधर उधर मत करें, तवज्जो इधर रखें, बहुत बड़ी अहम है। शरीयत इस्लामिया ने इस बात का हुक्म दिया
कि बुनियाद सही हो ताकि इमारत सही हो। शादी किस लड़की से की जाए, क्योंकि शादी के बाद वो बीवी बनेगी, फिर आने वाले आपके बच्चों की माँ बनेगी, फिर इस्लाह का मरहला होगा। तो औरत खुद अगर सालेह ना हो तो इस्लाह कैसे हो सकती है? फाकिदु शैला युती अरबी में कहते हैं, जिसके पास कुछ नहीं है वो क्या देगा आपको? जिसको ये नहीं मालूम कि अकीदा क्या है, जिसको ये नहीं मालूम कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह का क्या मतलब है, जिसको ये नहीं मालूम कि वुजू किन चीज़ों से टूट जाता है, जिसको ये नहीं पता कि इस्लामी अखलाक क्या है, जिसको ये नहीं पता कि अल्लाह रसूल दीन क्या है, उसूल सलासा क्या है, फाकिदु शै। औरत के पास दीन का होना ज़रूरी है। जब औरत दीनदार होगी तो सालेहा होगी, सालेहा होगी तो मुसलिहा होगी। अगर औरत सालेहा नहीं है, फासिदा है, तो फिर मुफसिदा बन जाएगी, जो खुद ख़राब है तो दूसरों को भी ख़राब कर देगी। अच्छी होगी तो अच्छी करेगी, माहौल अच्छा करेगी, बच्चों की दीन की तरबियत करेगी, शोहर को दीन की तरफ तरतीब दिलाएगी। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में जहाँ निकाह को आम तौर पर जो चीज़ें निकाह में देखी जाती हैं वहाँ क्या फरमाया, तुनकहुल मरअतु लिअरबा लिमालिहा वलिजमालिहा वलिहसबिहा वलिदीनिहा फ़ज़फ़र बिज़ातिद्दीन तरिबत यदा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस जानते हैं सब हम। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औरत की निकाह जो औरत से जो निकाह किया जाता है उसकी खूबसूरती को देखकर, उसके ख़ानदान को देखकर, उसके माल को देखकर, उसके दीन को देखकर। बाज़ उलमा कहते हैं इसको चौथे को, इसलिए लोग आमतौर पर दीन को आखिर में देखते हैं। नबी अलैहिस्सलाम ने किस चीज़ को तरजीह देने का हुक्म दिया, क्या देख कर लड़की से निकाह किया जाए? दीनदारी, फ़ज़फ़र बिज़ातिद्दीन, दीनदार तुम कामयाब हो जाओगे, तुम कामयाब हो जाओगे अगर तुमने निकाह में अपनी निकाह में दीनदार लड़की का इंतखाब किया। अच्छा भाई शादी हो गई, भी हदीस तो पहले अगर जवानी में शादी से पहले सुनते तो चलो दीनदार लड़की से जो है शादी करते, अब बीवी है तो उसको दीनदार बनाइए, उसको दीन की तरफ लाइए, दीनदार बनाइए। क्यों? क्योंकि वो आपके बच्चों की माँ है और माँ पहला मदरसा है, माँ की गोद पहला मदरसा है। पहले मदरसे में तरबियत सही होगी तो आगे भी सही होगा, पहले मदरसे में तरबियत ख़राब होगी तो आगे भी उसका असर पड़ेगा। इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि पहले मदरसा सही हो, और मदरसा किस माँ तो वो सही होना ज़रूरी है, दीनदार। सुभान अल्लाह, गौर कीजिए पुरानी आयात पर, नुसूस पर, जहाँ इस बात को बयान किया गया कि औरत अगर दीनदार होगी तो कैसे जो है वो दीन की खिदमत करेगी, घर के माहौल को दीन वाला बनाएगी, शोहर को दीन की तरफ रागिब दिलाएगी, दीन की तरफ तरगीब दिलाएगी। इस सिलसिले में बहुत सारे वाक़यात हैं, अगर हम गौर करें सहाबा के, सहाबियात के, सलफ़ सालहीन के। औरत में अल्लाह तबारक व तआला ने असर दिया है, औरत की बात असरअंदाज होती है, लिहाजा अगर वो दीनदार होगी तो उसकी बात मुअसर होगी। उलमा ने एक मिसाल दी इसकी सिलसिले में, फिरौन की बीवी की। फिरौन बादशाह था, जालिम था, काफिर था, रुबूबियत का उलूहियत का दावा करने वाला, किसी की नहीं सुनता था, अपनी चलाता था, लेकिन घर में बीवी की बात सुनकर उस पर असर हुआ और उसने बीवी की बात पर अमल किया। क्या बात? जो अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में बयान फरमाया, इज़ क़ालत इमरअतु फिरौन क़ुर्रतु ऐनि ली व लक ला तक़्तुलू असा यन्फ़अना औ नत्तख़िज़हू वलदा। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, जब फिरौन की बीवी ने कहा फिरौन से कि ये मेरी और तुम्हारी आंखों का ठंडक बन सकता है बच्चा मूसा अलैहिस्सलाम, ला तक़्तुलू कत्ल मत करना इसको, हो सकता है ये हमें फ़ायदा देगा या हम इसको बेटा बना लेंगे। बात बताई, एक तलब रखी, तो क्या हुआ उस पर अमल हुआ या नहीं हुआ? अमल हुआ, मालूम हुआ औरत मुअसर होती है, लिहाजा औरत अगर दीनदार होगी तो ऐसी सूरत में उसका असर होगा, उसकी बातों का असर होगा। औरत अगर दीनदार होगी, अगर शोहर उसका दीनदार नहीं भी है तो ऐसी सूरत में अपने शोहर को दीनदार बनाएगी, जैसा कि सिलसिले में इकरमा बिन अबी जहल रज़ियल्लाहु अन्हा का वाकया है। उनकी बीवी उम्मे हकीम हकीम या उम्मे हकीम हकीम रज़ियल्लाहु तआला इस्लाम कबूल की, फतह मक्का के मौके पर इकरमा बिन अबी जहल भाग गए यमन, उन्होंने इस्लाम को मुसलमानों को बहुत तकलीफ दी थी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी वजह से हुक्म दिया था कि इकरमा को कत्ल कर दिया जाए। उनकी बीवी ने उम्मे हकीम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अमान मांगी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाज़त ली, यमन गई अपने शोहर के लिए। सुभान अल्लाह, देखिए बीवी अगर दीनदार होगा तो इस्लाह कैसा होता, इस्लाह यानी काम कैसे होता है, देखिए सुभान अल्लाह। वो गई
और जाकर अपने शौहर को दावत दी इस्लाम की कि तुम चलो, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छी बात कहते हैं, उनकी दावत बड़ी अच्छी है, तुम चलो, मैं अमान लेकर तुम्हारे लिए आई हूँ। चुनांचे वो आए और इस्लाम कबूल कर लिया, अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हो गए वो, जिनके कत्ल का हुक्म दे दिया था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, क्योंकि उन्होंने इस्लाम और मुसलमानों को तकलीफ दी थी। गौर कीजिए इस छोटे से वाक़े पर कि औरत अगर दीनदार होगी, उसके अंदर दीनी जज्बा आएगा, उसका मिजाज दीनी होगा, उसकी सोच दीनी होगी, तो वो दीन की तरफ अपने शोहर को लाएगी। और उस दूसरी रिवायतों में आता है जैसे मुस्तद अहमद वगैरह के कि अगर तुम दीन में आते हो तो मैं तुम्हारी बीवी बनकर जिंदगी गुजारूंगी, वरना मेरा तुम्हारा कोई रिश्ता नहीं, कोई अहद तुम्हारे मेरे दरमियान नहीं होगा। औरत का दीनदार होना जरूरी है। देखिए दीन की वजह से वो यमन गई सफर करके, अपने शौहर को दावत दी और शौहर इस्लाम कबूल किए अल्लाह के फजल के बाद और अपनी बीवी की जिद्दोजहद के बाद। मालूम हुआ औरत अगर दीन वाली होगी तो अपने शौहर को दीन की तरफ लाएगी, और शौहर के अंदर अगर गलतियां होंगी दीनी तो उनकी इस्लाह भी करेगी। इस सिलसिले में एक वाकया हदीस की किताबों में आया, अबू राफे रदी अल्लाह तआला अन्हु की बीवी उम्मे राफे रदी अल्लाह तआला अन्हा की, बड़ा अच्छा वाकया है। उम्मुल मोमिनीन आयशा रदी अल्लाह तआला अन्हा कहती हैं, एक मरतबा सलमा रदी अल्लाह तआला अन्हा अपने शोहर की शिकायत लेकर अल्लाह के नबी सल्लम के घर आई। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि अय अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लम, मेरा शोहर मुझे मारता है या मेरे शोहर ने मुझे मारा है। तो अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू राफे को दावत दी, बुलाया। जब अबू राफे आए तो कहा कि क्यों, क्या मसला है तुम्हारा, मा लक वलहा या अबा राफे, ए अबू राफे तुम्हारा और तुम्हारी बीवी का क्या मामला है, तुम उसको क्यों अजियत देते हो, क्यों उसको मारते हो। तो अबू राफे ने बताया कि मैंने इसलिए मारा कि मैं नमाज पढ़ रहा था तो उसने जो है ये कहा, मेरा वजू टूट गया, हवा खारिज हो गई, तो उसने कहा कि नमाज तुम्हारी नहीं होगी क्योंकि वजू तुम्हारा खत्म हो चुका है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं अल्फाज ये आए हैं, इन्नहा तूदीनी या रसूल अल्लाह सल्लम, अबू राफे ने यह कहा कि ये मुझे अज़ियत पहुंचाती है, ये मुझे तकलीफ देती है। तो नबी सल्लम आलिमुल गैब तो नहीं थे, सलमा रदी अल्लाह तआला अन्हा की तरफ पलटे कहा कि क्या मामला, तुम क्यों अपने शोहर को तकलीफ देती हो, तुम क्यों अपने शोहर को तकलीफ देती हो। तो उन्होंने बताया माजरा हुआ क्या, वाकया क्या हो, मैं तकलीफ नहीं दी, मैं अपने शोहर को तकलीफ नहीं देती हूं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बल्कि मेरे शोहर नमाज पढ़ने के लिए खड़े हुए और उनकी हवा खारिज हो गई, जैसे हदीस के अल्फाज है, वजू उनका टूट गया, तो मैंने यह कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह हुक्म है कि अगर हालत नमाज में वजू टूट जाए, हवा खारिज हो जाए तो वजू बातिल हो जाता है, तो वो मुझे पीटने लगे, मारने लगे। मैंने कोई असीयत नहीं दी अल्लाह के नबी, मैंने सिर्फ आपका यह हुक्म उनको सुनाया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हंसने लगे और अबू राफे से कहने लगे, इसने तुम्हें तकलीफ नहीं दी, इसने तुम्हें खैर की तरफ दावत दी, तुम्हें खैर की बात इसने बताई। हदीस ख़त्म हुई। बिरादरान इस्लाम, वजू टूटने का मसला अबू राफे को नहीं मालूम था, उनकी बीवी को मालूम था, उनकी बीवी को कैसे मालूम था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये हुक्म है, दीनी मिजाज था, दीन जानने का जज्बा था, उनको मसला मालूम था, ये फिक्ही मसला कि हवा खारिज होने से वजू टूट जाता है। उन्होंने अपने शौहर को बताया ये मसला, उस पर उनको अजियत दी गई, माजरा अल्लाह के नबी सल्लम के पास पहुंचा, नबी सल्लम ने बात को साफ कर दिया और बता दिया, इन्नहा ला तूजी लम तूजी इन्नहा लम तामुरुका इल्ला बिखैर और कमा कहा रसूल, ये तुम्हें खैर का ही हुक्म दे रही है, ये जो तुमसे कह रही है कि तुम्हारा वजू टूट चुका है ये खैर है। कैसे मालूम हुआ खैर, इल्म से, दीनी मिजाज था, दीनी जज्बा था। मालूम हुआ इस वाक़े से, अगर शौहर दीन पर नहीं होगा, औरत देखे कैसे इस्लाह करेगी, अगर औरत दीन जानती है, दीनी मसाइल से वाकिफ है, अपने शौहर को दीन की तरफ दावत देगी, शौहर से कुछ गलतियां होंगी तो ऐसी सूरत में वो अपने शौहर को बताएगी। अल्लाह अकबर, दीनदार होने का फायदा। हदीस हम जानते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ दी है, रहम अल्लाह, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया यरहमुल्लाह रहिमल्लाह, अल्लाह ताला रहम फरमाए उस मर्द पर जो रात में उठता है अल्लाह की इबादत करने के लिए, अपनी बीवी को जगाता है, अगर बीवी उठती है तो ठीक, अगर बीवी नहीं उठती है तो पानी के छींटे उसके मुंह पर मारता ताकि वो भी उठकर अल्लाह की इबादत करे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे फरमाया, अल्लाह रहम फरमाए उस औरत पर, उस बीवी पर जो रात में उठती है अल्लाह की इबादत करने के लिए, शौहर को जगाती है, शौहर ना उठे तो उसके चेहरे पर पानी के छींटे मारती है ताकि उसकी नींद खत्म हो जाए, वो उठकर अल्लाह की इबादत करे।
ये कैफियत कब आएगी? ये रात में उठकर अल्लाह की इबादत करना, अपने शोहर को इबादत के लिए उभारना, जगाना, ये उस वक्त आएगी जब औरत दीनदार होगी। ये घर का माहौल ऐसा दीन वाला कब बनेगा? जब घर की औरत जो जिम्मेदार है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वल मरअतु राइयतुन फी बैति ज़ौजिहा, वो घर की शोहर के घर की जिम्मेदार है, अगर उसको ये एहसास हो जाए कि इबादत हम पर फर्ज है, हम हमारी जिंदगी का मकसद है, तो वो अपने मकसद को पूरा करेगी और शोहर को भी साथ ले जाएगी। क्या हमारे घरों में ऐसे मामला है? आज फिल्मों के लिए जगाया जाता है, औरत जो है बात करती है अपनी ख्वाहिशात को पूरी करने के लिए, म्यूजिक गाने बजाने, इस्लाह कैसे होगी? इस्लाह कैसे होगी? घर का माहौल कैसे बदलेगा? औरतें ये ना समझे कि मैं क्या कर सकती हूं। देखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआएं दी हैं, अगर औरत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह दुआ चाहती है, आज भी रहमत की दुआ दी अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रहमत की दुआ दी है उस औरत को, अल्लाह रहम फरमाए, नबी की दुआ है भाई सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। औरतें कहती ना मौलाना दुआओं में याद रखिए, शेख साहब दुआओं में याद रखिए, कारी साहब जरा दुआ कीजिए घर के लिए, कहती है ना अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ है। सही हदीस में अल्लाह रहम फरमाए उस औरत पर जो उठती है। कैसे उठ गई ये नींद में से? देयर इज समथिंग, कुछ है वहां, वो है दीनी रगबत, दीनी जज्बा, उठूं, इबादत करूं, नमाज पढ़ूं, कयामुल लैल में लग जाऊं, अल्लाह के हुजूर सजदे करूं, अल्लाह की शाकिरा बन जाऊं, मुझे अल्लाह की शुक्रगुजार बनूं, अल्लाह ने मुझे शोहर से नवाजा, शादी हुई, बच्चे हैं या नेमतें हैं, अल्लाह का शुक्र अदा करूं। अल्लाह का हक है ये, हक्कुल्लाह अलल इबाद अन यअबुदू वला यशरिकू बिही शैया, अल्लाह का हक है कि अल्लाह की इबादत करो, उसके साथ किसी को शरीक मत करो। ये इबादतें हैं, ये रब्बुल आलमीन से ताल्लुक का नतीजा है, उसका दिल अल्लाह से जुड़ा हुआ है, उस औरत का दिल अल्लाह से जुड़ा हुआ है, वो अल्लाह को खुश करना चाहती है, अल्लाह को राजी करना चाहती है, उठ खड़ी होती है और अपने शोहर को भी जगह दी, चलो मैं लकुम दीनुकुम वली दीन, जैसे आयत को गलत जगह जो है लोग इस्तेमाल करते हैं, आयतें अपनी जगह हैं लेकिन उसको कहाँ कहाँ फिट करते हैं, ये बड़ा बड़ा सला फसला है। काफिरों मुशरिकों के मुतालिक आयतें हैं, मुसलमानों पर फिट की जाती है, देखो अल्लाह ने उनको काफिर कहा, हम भी आपको काफिर, मनहजे तकफीर जो मसला है, तकफीर का जो मसला है, आयतें किसके बारे में है, उनको कहाँ फिट किया जा रहा है, तफसीर क्या सही है, बड़ा इल्मी मसला है। बहरहाल तो अल्लाह से इंसान को डरना चाहिए, सुबहान अल्लाह। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ है उस औरत के लिए जो खुद जागती है अल्लाह की इबादत करने के लिए, अपने शोहर को जगाती है, अगर वो उठता है तो ठीक, नहीं उठता है तो छींटे मारती है, सुबहान अल्लाह। क्यों? क्योंकि उसको फिक्र है अपने शोहर की। वही जो अल्लाह ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अन्फुसकुम अहलीकुम नारा, अपने आप को अहले ईमान, अपनी जानों को और अपने घर वालों की जानों को जहन्नम की आग से बचाओ। इबादतें होंगी तो जहन्नम से दूर होंगे। घर का माहौल देखिए, ऐसा घर, जरा थोड़ी देर के लिए सोचिए, हमारे जुबेल के बहुत सारे फैमिली के घर हैं, इस किसी घर में अगर ये मसला हो रहा है, रात में औरत उठ रही है, इबादत कर रही है, शोहर को जगा रही है, उठिए जी चलिए, किस लिए उठा रही है? आज औरतें उठाती हैं ना, उठाती हैं ना औरतें, कहाँ ले जाने के लिए उठाती हैं, क्या करने के लिए उठाती हैं, मालूम है सबको। लेकिन क्या ऐसी औरत है जुबेल में, जिद्दा में, दुनिया में? होंगी क्या? हम औरतें जो सुन रही हैं, हम क्यों नहीं ऐसी बने? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ, हम उठेंगी और जगाएंगी अपने शोहरों को इबादत के लिए, और वो नहीं उठे तो उनको पानी के छींटे मारेंगे ताकि वो भी उठ जाएं और वो भी अल्लाह का हक अदा करें, इबादत करें, और इस तरीके से दोनों मिलकर अल्लाह की इबादत करें और अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ जो है कामयाब हो जाए। औरत बहुत ज़रूरी है, सुभान अल्लाह। मसले को जहन में रखिए, मैंने कुछ आयतें पढ़ी जो मरियम अलैहिस्सलाम की वालदा के मुतालिक थी। औरत दीनदार होगी तो सुभान अल्लाह उसका देखिए क्या फ़ायदा होता है। मरियम अलैहिस्सलाम की वालदा के मुतालिक अल्लाह तबारक व तआला ने बयान फरमाया, उन्होंने नज़र मानी थी जो वो हमल से थी, नज़र मानी थी उन्होंने, मन्नत की थी कि मेरे बच्चे को अल्लाह के रास्ते में कुर्बान कर दूंगी, उनको उम्मीद थी लड़के की, हुई क्या लड़की। तो जब उन्होंने जना या पैदा किया मरियम अलैहिस्सलाम को, तो कहा कि ये तो बच्ची हुई है, तो बच्ची हुई ठीक है, देखिए दुआ की थी, उसके बाद भी दुआ की, अल्लाह मेरी बच्ची को और उसकी ज़ुर्रियत को शैतान से महफूज रखना और अल्लाह इसको कबूल कर ले अल्लाह के रास्ते में, उईदुहा बिका व ज़ुर्रियतहा मिन शैतान रजीम। देखिए दीनदार औरत का असर, दुआ की, अल्लाह तबारक व तआला फरमा फतकब्बलहा रब्बुहा बिकबूलिन हसन व अंबतहा नबातन हसना, अल्लाह ने उनकी इस कुर्बानी को कबूल कर लिया जो अपनी बेटी को दीन के रास्ते में लगा दी। ज़करिया अलैहिस्सलाम सलाम ने कफालत संभाली क्योंकि अब्बा नहीं थे उनके, ज़करिया अलैहिस्सलाम कफालत कर रहे हैं
तो आगे की आयतों को पढ़ के देखिए, कुल्लमा दखला अलैहा ज़करिया अल-महराब वजद इंदहा रिस्का। देखिए दीन, देखिए रिस्क, देखिए दीन, देखिए रिस्क, देखिए इंतजाम। जब दीन की तरफ आए तो रज़्ज़ाक रिस्क का इंतजाम कैसे कर देता है, सुभान अल्लाह। वजद इंदहा रिस्का कुल्लमा दखला अलैहा ज़करिया अल-महराब वजद इंदहा रिस्का قال يا مريم وانا لك هذا। जब जब ज़करिया अलैहिस्सलाम जो उनके कफालत कर रहे थे, जाते तो मरियम के पास, खाना देखते, रिस्क देखते, पूछते कि मरियम ये कहां से आ गया, कफील तो मैं तो नहीं लाया, ये कहां से आ गया। قالت هو من عند الله ان الله يرزق من يشاء به। क्या अकीदा था, देखिए अल्लाह अकबर, क्या अकीदा था, कैसे रिस्क का इंतजाम हो गया, रिस्क मिल गया, खाना पहुंच गया, तो मरियम अलैहिस्सलाम से सवाल हो रहा है तो कहते हुआ मिन عند الله, अल्लाह के पास से आया है ये, और अल्लाह जिसको चाहे बगैर हिसाब के रिस्क देता है। अम्मी ने दुआ की, शुरू से देखिए बात, मरियम अलैहिस्सलाम की अम्मी ने जब वो पेट में थे, हमल में थे, ठीक है, दुआ की कि अल्लाह मैं इसको तेरे रास्ते में लगाना चाहती हूँ, तो इसको कबूल कर ले। अल्लाह ने कबूल कर ली उनकी इस कुर्बानी को। नतीजा क्या हुआ कि देखिए सुभान अल्लाह, रिस्क मोहट पहुंचा या नहीं पहुंचा, रिस्क की टेंशन नहीं हुई, मालूम हुआ अगर हम दीन में निकलेंगे, दीन के रास्ते पर अपने घर वालों को, अपने बच्चों को लगाएंगे, तो रज़्ज़ाक अपने रिस्क का इंतजाम जरूर करेगा। अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या वो हदीस हम नहीं जानते हैं, कोई भी नफ्स उस वक्त तक नहीं मरेगा, किसी को उस वक्त तक मौत नहीं आएगी, हत्ता यस्तौफिया रिस्कहा, जब तक कि उसका कंप्लीट रिस्क, मुकम्मल रिस्क उसको न मिल जाए, सुभान अल्लाह। लिहाजा अगर हम दीन में रहेंगे, औरतें हमारी, खवातीन, तो ऐसी सूरत में अल्लाह तबारक व तआला रिस्क का इंतजाम कर देगा। तो यहां यह बात मालूम हुई, औरत का दीनदार होना और अपने शोहर को दीन की तरफ तरगीब दिलाना, इससे मसाइल हल होते हैं, शोहर भी सही होगा, क्योंकि शोहर पर औरत की बात का असर होता है। मैंने मिसाल दे दी फिरौन के घर की, लिहाजा औरत को चाहिए वो अल्लाह से डरे, शोहर को दीनदार बनाए, अगर शोहर दीनदार है तो बहुत अच्छी बात है, उसका ताउन करे दीन के कामों में, और अगर वो दीनदार नहीं है तो उसको दीन की तरफ तरगीब दिलाए, अल्लाह से दुआएं करे, वो घर में कर सकती है, औरत की जबान में अल्लाह ने असर रखा है, उस असर का सही इस्तेमाल करे, वो सही यूटिलाइज करे। उसके बाद दूसरा अहम तरीन मसला, घरों की इस्लाह के लिए बच्चे हैं मेरे भाई, औलाद, अल्लाह अकबर, अल्लाह ने जिन्हें साहिब औलाद बनाया अल्लाह का शुक्र अदा करें, ये नेमत है, और जो साहिब औलाद नहीं है अल्लाह से दुआएं करें, ना उम्मीद ना हो, पढ़िए कुरान, क्योंकि दीन होगा तो ये सब चीज़ें मालूम होगी, अल्लाह कभी भी किसी को भी औलाद दे सकता है, दुआएं करें अल्लाह से, अपना ताल्लुक अल्लाह से मजबूत करें, उठें दुआएं करें, औलाद होगी। देखिए इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह नाबीना थे, आंखें कैसी आई उनकी, उनकी अम्मी ने दुआएं की ना, जाग जाग कर अल्लाह से दुआएं करती थी माँ। देखिए माँ का रोल, देखिए घरों की इस्लाम में शोहर के बाद सबसे अहम मसला होता है बच्चे, और बच्चे ये नेमत हैं, पैगंबरों ने अल्लाह से नेमत मांगी है, ये कितनी कुरान की आयतें आपको इससे मिलेंगी जहाँ जो है ज़ुर्रियत के लिए दुआ की गई है, औलाद के लिए दुआ की गई है, पैगंबरों ने दुआ की अल्लाह से और कहा कि अल्लाह हमको औलाद दे, लेकिन सिर्फ औलाद नहीं, सालेह दुर्रियतन सालेह, रब्बी हबली मिन लदुनका दुर्रियतन सालेह, ऐ अल्लाह तो अपनी तरफ से हमको नेक औलाद दे। अंबिया ने ज़करिया अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की, अंबिया ने जब औलाद मांगी तो इसका मतलब औलाद मांगना चाहिए, क्योंकि ये नेमत है और इस नेमत का सही हक अदा होना चाहिए, क्योंकि ये नेमत अल्लाह ने दी है। और कल क़यामत के दिन अल्लाह पूछेगा, जहाँ शोहर से पूछेगा, जो बाहर रहता है ज़्यादा मसरूफ़ रहता है, कि हलाल खिलाया या नहीं खिलाया, बच्चों की सही तरबियत किया, वहीं पर औरत, जो मौजू है मेरा, औरत घर में ज़्यादा वक्त गुजारती है बच्चों के साथ, है ना, तो औरत से सवाल होगा अपने बच्चों की, उसने सही तरबियत की कि नहीं की। पर तरबियत करने के लिए सही ज़रूरी है कि औरत दीनदार हो, इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बात बयान की है, सुन लीजिए। ये बच्चे हैं ना, छोटे छोटे बच्चे बैठे हैं, मैं देखिए बड़े भी हो गए बच्चे, बच्चे जो है फितरत पर पैदा होते हैं, कुल्लु मौलूदुन युलदु अला अल-फितर फअबवाहु युहव्विदानि हो युनसरानि हो युमज्जिसानि। बच्चे जो है फितरत इस्लाम पर पैदा होते हैं, गौर से सुनिए मेरी बात को, फितरत इस्लाम पर बच्चे पैदा होते हैं, फितरत पर अच्छे अच्छे बच्चे, बच्चे अच्छे होते हैं, फिर तरबियत असर करती है। अगर माँ बाप यहूदी हो तो यहूदी बना देते हैं, माँ बाप नसरानी हो तो नसरानी बना देते हैं, माँ बाप मजूसी हो तो मजूसी बना देते हैं। मालूम हुआ इस हदीस शरीफ से दो बातें, नंबर एक बच्चे अच्छे पैदा होते हैं, नंबर दो तरबियत असर करती है। ये जितने बच्चे ख़राब आपको नजर आ रहे हैं, ये बच्चे ख़राब क्यों हुए, क्योंकि पहले मदरसे में प्रॉब्लम हुआ, फर्स्ट स्कूल। हम समझते हैं बच्चा छोटा है इसकी क्या, तो नहीं, उससे पहले तरबियत, नेक लड़की ले शादी करो, उसके बाद इस्लाम के, जब बीवी के करीब जाओ, एक जरिया है ना हम बिस्तरी जिमा, उससे जो है औलाद होती है, बिस्मिल्लाह शैतान जन्नब शैतान मा, शुरू दीन होगा घर में, शोहर में, औरत में, तो कैसे जो है शैतान के शर से महफूज रहेंगे, अच्छी बेहतरीन तरबियत होगी। देखिए उस
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नेक लड़की से शादी करने का हुक्म दिया, उसके बाद जब मिलने जाओ, जब जब मुलाकात करो तो दुआ पढ़ो। शैतान से बचाए अल्लाह ताला, किसको? तुम दोनों को भी बचाए, तुमसे आने वाली औलाद को भी बचाए, है ना। उसके बाद बच्चा हो जाए तो, बच्चा हो जाए तो अकीका, नाम सही रखना, जानते हैं ना नाम सही रखना, ये सब मसले बयान। सईद इब्ने मुसैब रहमतुल्लाह के बारे में बुखारी की हदीस आती है, सईद इब्ने मुसैब बच्चों के हुकूक में से है, और शोहर को चाहिए कि वो अपनी बीवी से मशवरा करें नाम के सिलसिले में। सईद इब्ने मुसैब रहमतुल्लाह अलैह, उनके दादा का नाम हज़न या हज़न था, हज़न यानी गम और मलाल। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि क्या नाम है, तो उन्होंने कहा कि मेरा नाम हज़न या हज़न है, तो कहा कि नाम तुम्हारा बदल दो। तो सईद इब्ने मुसैब रहमतुल्लाह अलैह तबई है मशहूर, उन्होंने वो कहते हैं कि मेरे दादा को जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा नाम बदल दो, तो उन्होंने कहा मेरे अब्बा ने जो नाम रखा है वो नहीं बदलूंगा मैं, मुसैब के वालिद की बात कर रहा हूँ मैं, उन्होंने कहा कि मैं नाम नहीं बदलूंगा। तो सईद इब्ने मुसैब रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं फमा ज़ालत, बुखारी के अल्फाज़, फमा ज़ालत अल-हुज़ूनतु फीना बाद, फिर ये गम ये हुज़्न ये मलाल वाला मसला परेशान जिंदगी हमेशा हमारी रही। और उसकी तफसीर में बाज़ुल उलमा कहते हैं सख्ती जल्द उनकी जिंदगी में रहा। और इमाम सईद इब्ने मुसैब चूंकि दीनदार थे, ताबई थे, उन्होंने सख्ती को अल्लाह के रास्ते में, अल्लाह के लिए गुस्सा होना, जो अल्लाह की नाफरमानी करते हैं या अल्लाह तबारक व तआला से दूर होते, उनके लिए गुस्सा होने को उन्होंने इस्तेमाल कर दिया इसको। ये जो चीज़ उनके खानदान में आ गई, नाम का असर होता है, इस हदीस से मालूम हुआ है। लिहाजा औरत को चाहिए कि अपने बच्चों के नामों के सिलसिले में अच्छा नाम रखे, ये तरबियत के मसाइल। उसके बाद उनके बच्चों, बच्चे छोटे, उनको तरबियत करे मेरे भाई, तरबियत करे, और उससे पहले तरबियत में अल्लाह से दुआ करे, जैसे मरियम अलैहि सलाम की वालदा ने दुआ की, मरियम सालेहा नेक गुजरी, जिनका जो है जिक्र कुरान में, उनके बेटे ईसा अलैहि सलाम पैगंबर गुजरे। देखिए कैसे असर होता है, दुर्रिया सालेहा होती है क्योंकि दुआएं की जा रही हैं, दुआएं भाई, बंदा क्या कर सकता है। जब माहौल आप जानते हैं कैसे दुनिया में दुश्मनान इस्लाम ने जो है घर के माहौल को बर्बाद करने के लिए मीडिया का यूज किया, नेट का इस्तेमाल यूज किया, फेसबुक व्हाट्सएप, जानते ना बर्बादियां आज। तो अगर हम इस्लाम की फिक्र नहीं करेंगे और अल्लाह से दुआएं नहीं होंगी तो बर्बाद हो जाएगा घर, और घर बर्बाद हो रहे हैं। उसके उसमें एक बहुत बड़ा हाथ औरतों का भी है, औरतों का भी है, उनकी नाफरमानियों का भी है, जैसा कि एक सही हदीस है, बुखारी की हदीस है वो भी, जिसमें यह है कि अगर हवा नाफरमानी नहीं करती तो औरत अपने शोहर की नाफरमान नहीं होती। बुखारी के अल्फाज हैं ये, थोड़ी देर पहले तहकीक भी करके आया मैं आने से पहले कि ये सही है या नहीं अल्फाज। अगर हवा अलैहिस्सलाम आदम अलैहिस्सलाम की बीवी, जानते ना वाक़ा हो दरख्त के पास नहीं जाने का वाक़ा, अल्लाह ने रोका था तो गए थे, उस सिलसिले में एक हदीस आई है जिस हदीस में अल्लाह के नबी ने यह बात बयान फरमाई, अगर हवा, हदीस का एक टुकड़ा है, हवा अपने शोहर की नाफरमानी ना करती, अगर वो नाफरमान नहीं होती, शोहर की नाफरमानी नहीं करती, तो कोई औरत अपने शोहर की नाफरमानी नहीं करती, कोई बीवी अपने शोहर की नाफरमानी नहीं करती, तो ये नाफरमानियाँ हो रही हैं नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, घर का माहौल तबाह हो रहा है। इसलिए ज़रूरी है कि उसकी इस्लाह की जाए और अल्लाह से दुआएं करना, हम कोशिश करेंगे, तरबियत करेंगे, इस्लाह की कोशिश करेंगे, दीनी मिजाज बनाने की कोशिश करेंगे, दीनी घर बनाने की कोशिश करेंगे, साथ में अल्लाह से तौफीक मांगना, अल्लाह से दुआएं करना, क्योंकि अल्लाह की दुआ, अल्लाह की तौफीक के बगैर कोई काम नहीं हो सकता है। अल्लाह से दुआएं करना, इस सिलसिले में देखिए दुआएं, जैसे मरियम अलैहिस्सलाम की वालदा की दुआ, और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह नाबीना थे, मुहद्दिस अमीरुल मोमिनीन फिल हदीस, देखिए दुआएं कैसे असर करती है। उनकी अम्मी ने अल्लाह से दुआ की, रात में जाग जाग कर इबादत करती, अल्लाह से दुआएं करती, उनको ख्वाब आया, इब्राहिम सल्लम ने बताया कि तुम्हारी दुआ को अल्लाह ने कबूल कर लिया, तुम्हारे बच्चे को निगाह दे दी, उठती हैं सुबह देखती हैं तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह को निगाह वापस आ गई, बीना हो गए वो, सुभान अल्लाह। तो ये दुआ असर की, अल्लाह का फजल हुआ, अल्लाह का वादा है, वकाल रब्बुकुम उदउनी अस्तजिब लकुम। लिहाजा औरत को चाहिए कोशिश को जारी रखते हुए अल्लाह से ताल्लुक को बरकरार रखे, दुआएं हो कसरत से, अल्लाह मेरे शोहर की इस्लाह कर दे, अल्लाह हमारे घर की इस्लाह करे, अल्लाह मेरे बच्चों को नेक बनाए, अल्लाह मेरे बच्चों को नेक बनाए, ये दुआएं करना बहुत ज़रूरी है एक। और दूसरा बच्चों की दीनी तरबियत करना, दीनी तरबियत बच्चों की करना, उसके लिए अल्लाह से उनको जोड़ना, अल्लाह की मारिफत कराना बहुत ज़रूरी है, अकीदे पर तरबियत बहुत ज़रूरी है, बुनियादी चीज़। बच्चा छोटा है उसको बताना अल्लाह कौन है, अल्लाह कहाँ है, अल्लाह कैसा है, अल्लाह की रहमतें उनको बताना, उनको बताना बच्चों को, छोटे हैं बच्चे, देखिए आप नहीं बताएंगे दुश्मन बता रहा है, आप हक नहीं बताएंगे दुश्मन बातिल बता रहा है, आप तौहीद नहीं बताएंगे दुश्मनान इस्लाम शिर्क की दावत दे रहे हैं, अगर आप सुन्नतें नहीं बताएंगे दुश्मनान इस्लाम बिदात की तालीम उनको दे रहे हैं। लिहाजा बच्चों के अकीदे को मजबूत करने के लिए अल्लाह की मोहब्बत उनके अंदर डालना, अल्लाह की अजमत उनके अंदर डालना। कैसे? अफला यंदुरुन इलल इबली कैफा खुलिकत, माँ से बच्चा बड़ा करीब होता है, माँ पहला मदरसा है, बच्चे अल्लाह की पहचान कराए माँ। अफला यंदुरुन इलल इबली कैफा खुलिकत वइलस समाई कैफा रुफियत वइलल जिबाली कैफा नुसिबत वइलल अर्दी कैफा सुतिहत, बच्चे को बोलना देखो बेटे, बच्चे को मालूम है ना आसमान, ऊंट भी मालूम, नहीं मालूम तो बताना, ये देखो कैमल जमल मालूम ऊंट, देखो अल्लाह तआला ने कैसे बनाया बेटे, अच्छा इस ऊंट को, इस जानवर को किसने बनाया, अल्लाह ने बनाया,
उसके बाद आसमान दिखाना, देखो बेटे आसमान कितना बड़ा है, कोई सुराख है नहीं, कोई पिल्लर लगा हुआ है बेटे जैसे हमारे घर के पिल्लर है दीवारें हैं नहीं, देखो इतना बड़ा आसमान अल्लाह ने कैसे बगैर आमदीन थरौनहा, बगैर खंबे के अल्लाह ने ऊंचा खड़ा कर दिया, देखो बेटे कितना बड़ा है आसमान। हाँ मम्मा बहुत बड़ा है। मालूम है बेटे ये किसने ऊंचा किया है? ये क्या बातें होती हैं घर में? हम बोलते अरे ये क्या बात है, ये कौन बताएगा भाई, छोटा बच्चा है। अरे आप नहीं समझ रहे, वो छोटा है उम्र से जरूर, लेकिन दिमाग उसका छोटा नहीं है और दुश्मन इसको यूटिलाइज कर रहा है। अगर आप सही वक्त पर तरबियत नहीं करेंगे तो पछताएंगे। जैसे उलमा कहते हैं, जो तरबियत के उलमा हैं, 7 साल बच्चों के आप हमको दे दीजिए, कितने 7 ईयर्स, आपको कैसा चाहिए बच्चा वैसा हम देंगे आपको, 7 ईयर्स 7 साल आप दे दीजिए शुरू के, पहले साल से 7 साल तक की उम्र के जो बच्चे हैं ना, पहले साल से 7 साल तक बच्चा हमको दीजिए, आपको कैसा चाहिए बच्चा हम वैसे तरबियत, क्योंकि वो है तरबियत का असल मसला। हमारे पास उल्टा ही मसला है, तरबियत हम घर के माहौल को ठीक करते हैं कब, जब बच्चा बड़ा हो जाए, उसको ऑलरेडी उसका दिमाग खराब कर दिया गया। बच्चों को अल्लाह से जोड़िए, अकीदे पर उनकी तरबियत कीजिए, अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम, अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम। अब्दुल्लाह बिन अब्बास से कहते या गुलाम इन्नी उअल्लिमुक कलिमात अहफ़ज़ल्लाह यहफ़ज़ुक अहफ़ज़ल्लाह तजिदु जा इला हदीस, बड़ी प्यारी हदीस अल्लाह के नबी ने फरमाया, ए बेटा अल्लाह की पहचान करा रहे हैं, अल्लाह से जोड़ रहे हैं, कहते हैं ए बेटा याद रखना मैं तुम्हें चंद बातें बताता हूँ, उसको अच्छी तरीके से याद रखना, तुम अल्लाह के अहकाम की हिफाजत करो, अल्लाह तुम्हारी हिफाजत करेगा, तुम अल्लाह के अहकाम की हिफाजत करो, हर जगह अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा, और जब भी मांगना है बेटा सिर्फ अल्लाह से मांगना, और जब भी मदद तलब करनी हो बेटा किससे करना, अल्लाह से तलब करना। और बेटा जान लो पूरी दुनिया मिलकर तुम्हें थोड़ा फ़ायदा पहुँचाना चाहे तो नहीं पहुँचा सकते जब तक अल्लाह ने मुकद्दर में न लिखा हो, पूरी दुनिया मिलकर अगर थोड़ा सा नुकसान पहुँचाना चाहे तो नहीं पहुँचा सकते जब तक अल्लाह ने मुकद्दर में लिखा हो। ये बातें बच्चों को सुनाई देती हैं आज घरों में, बताते हैं हम नहीं, क्यों? अरे नहीं बच्चा कहाँ समझेगा, अरे समझेगा क्यों नहीं, आप बताओ उसको। देखो बेटे मांगना हो तो किससे मांगना, मुझे खाली ये बताइए, हमारी माँ और बहनें हैं, अल्लाह लफ्ज़े अल्लाह बच्चा बचपन में घर में कितनी मर्तबा सुनता है, लफ्ज़े अल्लाह, अल्लाह बेटे अल्लाह बहुत प्यारा है, अल्लाह कितना बड़ा है, देखो बेटे कितना बड़ा आसमान बनाया, कितने बड़े बड़े पहाड़, वो इल जिबाल कई फन, देखो बेटे पहाड़ देखे ना, तो हम गए थे ना, जुबेल है ना, ये जुबेल है ना, सीपोर्ट है ना, ये वैल बिहार, बताओ समंदर ले जाओ, बताओ देखो बेटे समंदर कितना है, मालूम ये कहाँ से आया, आसमान तो हर जगह है ना, जमीन हर जगह है ना, बच्चे को ले जाओ, जाते हैं ना घूमने के लिए भी, बाहर निकलती हैं, नहीं भी निकलते तो बच्चों को जमीन भी मालूम आसमान भी मालूम, बच्चों को बताओ कि बेटा ये आसमान ये स्काई ये अर्थ ये अर्थ किसने बनाया, अल्लाह ने, कितनी बड़ी है ये जमीन, अल्लाह बनाने वाला कितना बड़ा होगा बेटे, हाँ मम्मा बहुत बड़ा होगा, जमीन इतनी बड़ी तो अल्लाह कितना बड़ा होगा, आपने अल्लाह से जोड़ा उसको, इसी की जरूरत है, अल्लाह से मोहब्बत हो बच्चे को, आप अल्लाह से जोड़िए, बच्चे प्यार के मोहब्बत के भूखे होते हैं, बच्चे ऐसे हैं कि उनको जो चीज आप बता देंगे हमेशा नक्श हो जाएगी। आप देखिए आप हम बहुत सारे अकवाल और अफाल घर में करते हैं, हम भूल जाते हैं लेकिन बच्चे उसको याद रखते हैं। लिहाजा बच्चों की तरबियत की जाए, अकीदे पर उनकी तरबियत की जाए, उनको अल्लाह से जोड़ दिया जाए, अल्लाह के अस्मा हुस्ना अल्लाह की अजमतों को अल्लाह की रहमतों को अल्लाह की वसी रहमतों को बताया जाए, ये तरबियत हम करें तो इंशाल्लाह इस्लाह होगी, बच्चे अच्छे होंगे, बच्चे मुवाहिद होंगे, उनके अकीदे अच्छे होंगे, उनको बताना देखो बेटे ये आसमान किसके लिए अल्लाह ने बनाया, हमारे लिए, जमीन किसके लिए बनाई हमारे लिए, ये पहाड़ किसके लिए बनाया अल्लाह हमारे लिए, बारिश किसके लिए अल्लाह बरसाता है हमारे लिए, ये रात बेटे देखो अंधेरा है ना पूरा लाइट्स ऑन करते ना, ये रात किसने बनाई बेटा अल्लाह ने हमारे लिए ताकि हम आराम करें, दिन किसके लिए बनाया जैसे बाबा जाते हैं डैडी जाते हैं बाहर जाकर पैसा कमा के लाते हैं ना बेटे जिसमें खाते हैं पीते हैं, ये सब किसने किया अल्लाह देता है, जब अल्लाह इतना सब कुछ करता है तो हम क्या कर रहे हैं अल्लाह के लिए, हाँ बच्चे को मालूम हो रहा, हाँ क्या करना बेटे फिर अल्लाह जो बोले वो सुनना, अल्लाह को खुश रखना बेटे, हमेशा अल्लाह से अपने आप को जोड़ के रखना बेटे, जब भी कोई प्रॉब्लम हो तो अल्लाह से मांगना बेटे, अल्लाह जो बोले अल्लाह बोले नमाज पढ़ो उठना नमाज पढ़ना, अल्लाह बोले रोज़ा रखो रोज़ा रखना, अल्लाह बोले सच बोलो सच बोलना, अल्लाह बोले वादा पूरा करो वादा करो रखना, इस तरीके से जो है कोशिश की जाए अकीदे पर तरबियत हो। उम्मे सुलेम रज़ी अल्लाह अन्हा का वाक़या मैं नोट करके लाया था आप लोगों के लिए, इमाम उम्मे सुलेम रज़ी अल्लाह अन्हा जो अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हा की वालदा हैं कहती हैं अंसार की औरतों ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हदिये दिए, बच्चों को दीन के रास्ते पर लगाइए, मेरी माँ और बहनों मुअद्दबाना गुजारिश है आपसे बच्चों को दीन पर लगाइए, इस दीन की बहुत सख्त ज़रूरत है, हर दौर में इसकी ज़रूरत रही है। उम्मे सुलेम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अपने बेटे को पेश किया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में, कहा अंसार की औरतों ने हदिये दिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, कहती है अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास है तो नहीं कुछ, बस मेरा बेटा अनस है इसको रख लीजिए आपकी खिदमत में। अल्लाह 10 साल अल्लाह के नबी सल्लम की उन्होंने खिदमत की, मुकसरीन में तकरीबन जहाँ तक मैं कह रहा हूँ अगर गलत ना हो तो ज़्यादा सहाबा जिन्होंने नबी सल्लम की हदीसों को ज़्यादा रिवायत किया उनमें अनस का भी नाम आता है रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। कहाँ से आ गई ये चीज़, उनकी बेटी उनकी माँ ने कुर्बानी दी, दीन के रास्ते पर उनको लगाया,
10 साल अल्लाह के नबी की खिदमत रखा, आज कहाँ है? दीन के रास्ते पर क्या बच्चों को लगाया जा रहा है? इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह की वालदा मक्का लेकर आई, उनको कुर्बानियाँ चाहिए। मेरे भाई, मर्द पैदा नहीं होते, एक जुमला मेरा याद रख लिया मौर बहनों, मर्द पैदा अर रिजालु ला यूलदून बल युस्नऊन, मर्द पैदा नहीं होते, बनाए जाते हैं। मर्द पैदा रिजाल ना जो अल्लाह की इबादत में लगते हैं, उनको दुनिया की कोई चीज़ अल्लाह की इबादत से, अल्लाह के हक अदा करने से पीछे नहीं रोकती। तो ये रिजाल क्या पैदा होते हैं? इमाम बुखारी पैदा हुए, इमाम शाफी रहमतुल्लाह पैदा हुए, शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह पैदा हुए, इस्माइल अलैहिस्सलाम पैदा हुए नबी बनकर, नहीं, माँ का रोल रहा है उसमें। देखिए ऐसी बहुत सारी मिसालें आपको मिलेंगी, कुर्बानियाँ दी गई माँ। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह की वालदा अपने बच्चे को सफ़र करके, उनको और उनके भाई को, उनका नाम मुझे याद नहीं आ रहा इस वक्त, दोनों को लेकर पहुंची मक्का, क्योंकि मक्का में उलमा थे, हरम में दुरूस होते थे, दीन का माहौल था। अपने बच्चे को लगा बेटे यहाँ रहो और यहाँ जो है तुम दीन को सीखना होला। वो दीन सीखते थे, बैठते थे लिखने के लिए, जो है जो सुनते थे ना उलमा से हदीसें वगैरह, उसको लिखने के लिए कागज़ नहीं था, क्या नहीं था? पेपर नहीं था। देखिए कुर्बानी, देखिए पेपर नहीं था। तो इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी वालदा से कहा कि मेरे पास पेपर नहीं है, तो उन्होंने कहा ठीक है मैं इंतज़ाम करती हूँ बेटे। तो बादशाह जो उस वक्त थे वहाँ उनके दरबार में जाती तो वेस्ट पेपर जो भेज दिए जाते थे, थोड़ा लिख कर बाकी का भेज दिए, ये एक तरफ लिखा एक तरफ खाली है, तो उसको जमा करती थी उनकी वालदा। माओं की कुर्बानी देखिए, जमा करती थी, जमा करने के बाद ला कर देती थी अपने बेटे को, ताकि वो उस पर हदीसों को, इल्म को लिखें, इल्म को महफूज करें। ये कुर्बानी दी, तब जाकर वक्त के इमाम बने, मुहद्दिस बने, फकीह बने। मेरे भाई, इस्माइल अलैहिस्सलाम के बारे में कौन नहीं जानता? जरा गौर कीजिए, इस्माइल अलैहिस्सलाम की वालदा, क्या आपको मालूम है इमाम के इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बेटे से सिर्फ 4 मरतबा मिले? इस्माइल अलैहिस्सलाम जिनकी कुर्बानियों को कुरान ने नकल किया है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम सिर्फ 4 मरतबा मिलने आए थे अपने बेटे से, फिर तरबियत किसने की? फिर क्या बात है कि जब मसला कुर्बानियों का आ रहा तो बेटा ये कह रहा है कि इफ अल मा तुमर सतजिदुनी इंशाअल्लाह मिन साबिरीन। किसका हाथ था पीछे, किसका रोल था? एक माँ का रोल था, कैसे बेटे को, एक बेटा मेरे भाई, और वो भी बड़ी अरसे के बाद हुआ, जानते हैं ना बात क्या, ऐसे नहीं जवानी में मिल गया बेटा, बुढ़ापे की औलाद, एक औलाद, उसकी कैसी तरबियत की, और गैर अजी जर इलाके में कैसी उन्होंने तरबियत की अपने बेटे की, हाजर अलैहिस्सलाम ने, उम्मे इस्माइल रजी अल्लाह तआला अलैहिस्सलाम ने कैसे तरबियत की, कि वालिद आते हैं और बच्चे से कहते हैं कि बेटा मैं देखता हूं ख्वाब में कि मैं तुमको दबाह कर रहा हूं, फंदुर मादा थरा, क्या कहते हो? मालूम हुआ नुक्ता, नबी हैं बेटे से मशवरा ले रहे हैं, तरबियत का एक रोल ये, तरबियत में एक अहम रोल ये भी है, बच्चों से मशवरे भी करना चाहिए। उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह तआला के बारे में आता है, वो मदीना के नौजवान जो बच्चे थे, ईमान वाले बच्चे, उनसे मशवरे करते थे अमीरुल मोमिनीन उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह तआला। मशवरा करेंगे तो उसको मालूम होगा कि मेरी भी पर्सनैलिटी है, मैं भी कुछ हूँ, मुझसे पूछा जा रहा है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम बच्चे से पूछ रहे हैं, बेटा क्या कहते हो, मैंने ख्वाब में तुमको ज़बह करते हुए देखा है, बेटा क्या कह रहा है ऐसा बेटा? इस बेटे को कैसे बनाया गया, क्या कहता है बेटा? या अबतिफ अल मा तुमर, ऐ अब्बा जान, जिसका हुक्म मिल रहा है वो करो जरिए, जिसका हुक्म आपको दिया जा रहा है दबा करने का, सतजिदुनी इंशाअल्लाह मिन साबिर, आप डरिए मत, मतलब फिक्र मत कीजिए, मैं सबर कर लूंगा। और इससे पहले वो माँ थी इसके पीछे, जो माँ को छोड़कर जा रहे हैं दीन की खिदमत के लिए, तो कहती है अल्लाह अमर कभी हादा, क्या अल्लाह ने आपको इसका हुक्म दिया? जाइए आप, अगर अल्लाह ने आपको इसका हुक्म दिया तो जाइए, अल्लाह हमारी हिफाजत करने वाला है। वो माँ थी और ये बेटा था, माँ ऐसी होगी तो बेटा ऐसे होगा। उस माँ ने सबर किया, दीन के लिए कुर्बानी दी, शोहर से दूर रही अरसा, और बच्चे की इस्लामी दीनी तरबियत की, तो बच्चा ऐसा बना कि जिसके मुंह से अल्फाज निकल रहे हैं, जिसको कुरान ने नकल किया, या बतिफ अलमा तुमर, ऐ अब्बा जान कर गुजरिए, जिसका हुक्म दिया जा रहा है, मैं इंशाल्लाह सबर करने वालों में से बन जाऊंगा। उसके बाद के वाक़े आप जानते हैं, मालूम ये हुआ माँ का रोल बहुत अहम है। अगर माँ दीनी तरबियत अपने बच्चों की करेगी तो यकीनन बच्चे जो है अच्छे होंगे, कामयाब होंगे, और उनके अंदर दीन का जज्बा आएगा, और जिसको कहते हैं इस्तिस्लामु लिल्लाह, अल्लाह के सुपुर्द अपने आप को करना, अल्लाह जो बोले वो करना, अल्लाह जो हुक्म दे वो करना। ये अंबिया में देखते हैं ना, सलफ़ सालिहीन में,
ये चीज सहाबा में नजर आती है, ये तरबियतें थी अल्लाह के फजल और करम के बाद, और स्पेशली खास तौर से माओ की तरबियत थी, जिन माओ की तरबियत के बाद उनके अंदर ये चीज आई कि वो इस्तिस्लाम लिल्लाह जिसको कहते हैं, अल्लाह के सुपुर्द करना, अल्लाह जो बोले वो करना। अल्लाह का हुक्म था ज़बह करो, तैयार हो गए, हाँ ठीक है अल्लाह का हुक्म है आप कीजिए। ये चीज पैदा की गई, आई नहीं ये चीज, अल्लाह ने जरूर तौफीक दी, लेकिन उसमें उम्मे इस्माइल की तरबियत का असर था। इमाम शाफी रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में, रहमतुल्लाह के बारे में आता है, 7 साल की उम्र में उन्होंने कुरान हिफ्ज़ कर लिया था, इमाम शाफी रहमतुल्लाह। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह की मैंने बता दिया किस तरीके से उनकी दुआ, इसी तरीके से इमाम अहमद इब्न हंबल रहमतुल्लाह, उनकी माँ ने भी उनकी तरबियत की। ऐसे बहुत सारे वाकयात हैं जहाँ हम देखते हैं कि माओ का रोल, किस तरीके से माओ ने अपने बच्चों की तरबियत की, अकीदे पर तरबियत की तो उनके अकीदे मजबूत हुए। और इसी तरीके से माओ के लिए एक जिम्मेदारी बहुत अहम तरीन ये है कि अकीदे के साथ साथ उनकी दीनी तरबियत इस तरीके से की जाए कि सुन्नत पर अमल करने पर अपने बच्चों को उभारना, किस पर, सुन्नतों पर अमल करने के सिलसिले में उन पर उनको उभारना, उनको बताना कि सुन्नतें क्या, खाने की सुन्नत, पीने की सुन्नत, उठने की दुआएँ हैं, सुबह शाम की दुआएँ हैं, सुन्नतें हैं, बैतुलखला में जाने से पहले जाने के बाद, वापसी के बाद, सोने से पहले, सोकर उठने के बाद, ये जो दुआएँ हैं, सुन्नतें हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, इस पर उनको उभारना, ऐसी तरबियत करना, बच्चों को बताना सोने से पहले, जो बच्चा सो रहा है ना, माँ के साथ सोता है ना बच्चा छोटा, ठीक है, तो उनको बताना बेटे दुआ दुआ अल्लाहुम्मा बिस्मिका अल्लाहुम्मा अमूतु वाहिया, ये भी सही है और वो भी सही, अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु वाहिया। फिर आयतुल कुर्सी पढ़ना, आयतुल कुर्सी पढ़ना, उनको बताना देखो बेटे हदीस में आया है, हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है, अगर रात में सोने से पहले हम बिस्तर पर जब जाएँ आयतुल कुर्सी पढ़ेंगे, आयतुल कुर्सी पढ़ेंगे तो सुबह तक अल्लाह की तरफ से एक हिफाजत करने वाला फरिश्ता होगा, शैतान हमको नुकसान नहीं पहुंचाएगा, हदीस में है ना, तो ये बताना बच्चों को, क्योंकि बच्चे सुनते हैं और याद रखते हैं, सुनना ये हिदायत का एक रास्ता है। नूह अलैहिस्सलाम की कौम इस रास्ते को बंद कर ली, कानों में उंगलियां डालती थी, जैसे कि कुरान में आया, अपने आप पर हिदायत के रास्ते बंद कर लिए, वो दलालत और गुमराही के जो है उनका नसीब हो गई, या मुकद्दर बन गए, दलालत या गुमराही, गुमराह हो गए या भटक गए। तो बच्चों को सुनाना दीन की बातें, बताना उनको, दुआएँ सुखाना, सिखाना और बताना कि देखो तो इसकी ये दुआ है, इसकी ये दुआ है, ये सुन्नत है। एक तो अकीदे की तरबियत करना, दूसरी सुन्नतों पर उभारना कि अमल सुन्नत पर हो, अमल हदीस पर। देखो नबी सल्लम ने फरमाया बेटे बच्चा खा रहा है, खाते खाते उल्टे हाथ से पानी ले रहा है, नहीं बेटे, नबी सल्लम की हदीस, नबी सल्लम ने फरमाया जब भी कोई चीज़ खाओ पियो तो ये माँ बोले, भाई माँ बोले, ये माँ खुद पिए दाहिने हाथ से, माँ बोले भी, माँ बोले कि देखो बेटे दाहिने हाथ से खाना, दाहिने हाथ से पीना, बच्चों को बताया देखो पकड़ो पियो बेटे, ऐसे मैं पी रहा हूँ बेटे, बच्चा देखकर भी अमल करता है, आप जानते हैं देखकर भी अमल करता है। तो बच्चे को बताया जाए ताकि उसको आदत हो जाए, उसको आदत हो जाए इस चीज़ की कि वो सीधे हाथ से, ये सुन्नत है, इसको मामूली ना समझा जाए। इसी तरीके से इस्लामी अखलाक बच्चों के अंदर पैदा करना, कैसे इस्लामी अखलाक, कि उनको बताना देखो भाई इस्लाम में ये कि सच बोलो, वादा पूरा करो, बड़ों का अदब करो, छोटों पर रहम करो, ये सब बच्चों के अंदर पैदा करना इस्लामी अखलाक। इस सिलसिले में मैं एक बात, इस्लामी अखलाक में क्या है भाई, सच बोलना है या नहीं है, इस्लामी अखलाक में सच बोलना है नहीं, तो माँ की यह जिम्मेदारी है कि बच्चों को इस्लामी अखलाक की तालीम दे, खुद सच बोले, अपने बच्चों को सच पर उभारे। ऐसा ना हो कि आंटी का फ़ोन आए, खाला का या सहेली का फ़ोन आए, बच्चा फ़ोन उठाए, बच्चा खाला या आंटी बच्चे से पूछ रहे हैं हाँ बेटे मम्मा कहाँ हैं, बच्चा पूछ रहा है मम्मा फ़ोन रखा अभी देखता हूँ मैं, फ़ोन रखा गया, मम्मा से पूछ रहा है मामा आंटी का फ़ोन है फ़लाँ आंटी, वो आपसे पूछ आपके बारे में पूछ रही है, क्या बोलो, क्या बोलो, तरबियत, बोलो सो रही हैं, बोलो बिजी हैं, बिजी नहीं है सो रही हैं, बच्चा बोल रहा अच्छा मम्मा जाग रही हैं और कह रही हैं कि सो गई बोलो, वैसे ही सोच कर जाएगा, जाग रही हैं सो गई बोलो, जाकर उधर मम्मा सो गई, कहीं ऐसा ना हो कि गलती से मम्मा कह रही हैं कि मम्मा सो गई, फंस जाएगा, मम्मा कह रही हैं मम्मा सो गई, वैसे नहीं बोलेगा मम्मा सो गई हैं, वैसे बोलेगा तो माँ भी फंस गई। ये क्या तरबियत सही है, झूठ पर तरबियत होगी। बच्चा समझ गया छोटा था अच्छा फोन आया था मम्मा जाग रही थी मम्मा ने कहा कि मैं सो गई, झूठ पर तरबियत, इस्लामी अखलाक है ये, सच पर तरबियत, सच बोलना सिखाना बच्चों को, ये झूठ की आदत क्या आम नहीं है, इसको मामूली, अरे मैं क्या झूठ तो, अरे मैं मजाक से बोली, मजाक से झूठ बोलना है इस्लाम, नहीं मैं बिजी थी इसलिए बोली, अरे बिजी थी तो बिजी थे बोलो, सच बोलो, बच्चे को बोलो माँ कह रही है, अम्मी कह रही है, मम्मा कह रही है, मम्मा थोड़ा मसरूफ है, आप आधे घंटे के बाद फोन कर लीजिए, कुछ गया वो क्या बम फेंकेंगी घर पर, खराब कर देंगी, ताल्लुकात खत्म हो जाएं, कुछ नहीं, लेकिन हम जो है शैतान हमको झूठ का रास्ता दिखाता है
और माँ भी झूठ बोल रही है, बच्चे को झूठ पर तरबियत कर रही है। ऐसे घर कैसे सही होंगे मेरे भाई? क्या ये रोल सही है, झूठ पर बच्चों की तरबियत? नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। इसी तरीके से माओं के रोल में ये भी है, इस्लामी अखलाक उनके अंदर पैदा करें, उनके कपड़े इस्लामी हो, उनका तर्ज उनका रहन सहन इस्लामी बनाए। माँ कपड़े पहनेगी, हिजाब करेगी, बच्चियाँ भी हिजाब करेंगी। माँ छोटे कपड़े पहन के घूमेंगी तो बच्चे कैसे? इदाकान रब्बुल बैत, क्या है वो शेर, इदाकान साहिबुल बैत या रब्बुल बैत दारिबन बिद्दु फसीमत अहलुल बैत या रक्स वसुरूर। घर वाला बाजा बजाएगा, अरबी का शायर कहता है, घर वाला घर का जिम्मेदार माँ हो या मर्द हो या औरत, वो अगर बाजा बजाएंगे तो बच्चे नाचेंगे नहीं तो और क्या करेंगे? घूमेंगे नाचेंगे ना, बच्चे असर लेते हैं। प्लांट्स हैं ये मेरे भाई, पौधे हैं, इनको जिस तरफ मोड़ेंगे वैसे मुड़ जाएंगे। इनको दीन की तरफ मोड़िए, और इसमें सबसे अहम रोल माँ अदा कर सकती है। मर्द मशरूफ रहता है, माँ दीन की तरबियत करे, दीनी तरबियत, अकीदा दीनी तरबियत, इल्म सिखाना, अखलाक सिखाना, इस्लामी अखलाक उनको बताना कि सच बोलना है, वादा पूरा करना है, मर्द लड़का हो तो टखनों से ऊपर पहनना, बच्चियां जो है कपड़े फुल पहनना, ये सिखाना उनको बताना, और इसी तरीके से इस्लामी अहकाम भी उनको बताना, जैसे बच्चियां हैं मेंसेस वगैरह के मसाइल तो वो बताना, बच्चों को सिखाना, क्योंकि बच्चे अपनी माँ से ज़्यादा करीब होते हैं, ज़्यादा क्लोज होते हैं, लिहाजा उनको बताना। इसी तरीके से सीधे हाथ से खाना, करीब से खाना, ये जो इस्लामी आदाब हैं, इस सिलसिले में एक हदीस नोट करके लाया था मैं आप लोगों के लिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, या गुलाम सम्मिल्ला व कुल बि यमीनिक व कुल मिम्मा यलिक, सही हदीस है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए बेटे सीधे हाथ से खाओ और जो करीब में है उससे खाओ, दाहिने हाथ अल्लाह का नाम लेकर खाओ, या गुलाम सम्मिल्ला अल्लाह का नाम लो बेटा, और दाहिने हाथ से खाना और जो सामने है वो खाना। तरबियत, क्या हमारी माएँ ऐसी तरबियत कर रही हैं? बच्चों को कह रही हैं कि सीधे हाथ से खाओ, बिस्मिल्ला बोलकर खाओ, अल्लाह का नाम लेकर खाओ बेटे, और करीब जो चीज़ रखी हुई है उसको खाओ। क्या ऐसी तरबियत हो रही है? नहीं होती ऐसी तरबियत। क्यों? क्योंकि माँ के अंदर दीन की कमी है। माँ को चाहिए कि अपनी इस्लाह करे और अपने घर की इस्लाह करे, बच्चों को इस्लामी आदाब सिखाएं, इस्लामी अखलाक सिखाएं। इसी तरीके से बच्चों में एक आजकल जो चीज़ नज़र आ रही है, बड़ों के साथ बदतमीज़ी, एक बदअखलाकी का शिकार है बच्चे। बड़ों के साथ, उम्र में जो बड़े होते हैं उनके साथ बदतमीज़ी बहुत ज़्यादा देखने में आ रही है। बड़ों पर हंसना, ठट्टा मारना, मजाक उड़ाना, बच्चों को बताना चाहिए, अल्लाह का डर दिलाना चाहिए कि ये जो बुज़ुर्ग हैं इनका अदब अल्लाह के अदब में है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, इन्ना मिन जलालिल्लाह तआला इकरामु दिश्शैबतिल मुस्लिम, अल्लाह के अदब में, इसमें कोई शक नहीं है, अल्लाह के अदब में बूढ़े मुसलमानों का अदब करना है। बच्चों को तरबियत करें, बच्चों को बताएं कि बूढ़े मुसलमानों का अदब करना ये अल्लाह का अदब है, लिहाजा बच्चे बाअदब हों। बच्चे जो है बूढ़े मुसलमानों के साथ या मुसलमान जो बड़े हैं उम्र में उनके साथ अदब और अखलाक से पेश आएं और उनको अच्छी गुफ्तगू करें उनके साथ, क्योंकि ये इस्लामी तरीका है, यह इस्लामी तालीम है। लिहाजा माओं इसमें बहुत अहम रोल अदा कर सकती हैं। इसी तरीके से फ़राइज़ की अदायगी पर बच्चों को उभारना चाहिए। फ़राइज़ की अदायगी, फ़र्ज़ चीज़ें क्या क्या है मालूम है, माँ को मालूम, पंच वक्त नमाज़ें हैं, सालाना रमज़ान के रोज़े हैं, ठीक है, ये जो फ़र्ज़ चीज़ें हैं ना, फ़र्ज़ चीज़ें, फ़र्ज़ इबादतें, तो इन पर बच्चों को उभारना चाहिए। बेटे उठो, ये नहीं कि बच्चे की मोहब्बत में वो बच्चे को सुला दे और नमाज के लिए ना उठाए, नहीं, उठाना, बच्चे की नींद को कुर्बान, बच्चे को आदत डालना कि वो उठे। बहुत सारे बच्चे जो बड़े हैं आज जिद्दा में बताते हैं, उनकी अम्मी उनको फजर के लिए उठाती थी। बच्चे जो बड़े हो चुके हैं, आज बच्चे वाले बन चुके हैं, वो कहते हैं हमारे अम्मी, अल्लाह रहे, दुआ देते हैं अपनी अम्मी के लिए, हमारी अम्मी फौत हो चुकी हैं, हमारी अम्मी फजर से पहले उठाती थी क्योंकि हाफिज साहब कारी साहब हमारे पास हमको कुरान की तालीम देने के लिए फजर से पहले आते थे। समझ में आ रही बात? फजर से पहले आते थे, फजर को जगाया जाता था, उससे पहले जगाया जाता था, कुरान की तालीम होती थी और उसके बाद नमाज की अदायगी के लिए हमें कहा जाता था, हम मस्जिद जाते थे, नमाज पढ़ते थे। आज वो बच्चे पाबंद नजर आते, क्यों? क्योंकि उनकी माओं ने फराइज़ की अदायगी पर उनकी तरबियत की है। क्या हमारी माएँ आज ऐसे कर रही हैं? उठाइए, जगाइए, जैसे स्कूल के लिए जगाती है, या जैसे जो है काम हो या कोई ज़रूरी चीज़ हो बाहर जाना तो उठाती हैं, जगाती हैं, फ़र्ज़ चीज़ के लिए, फ़राइज़ की अदायगी के लिए अपने बच्चों को जगाइए ताकि उनके अंदर ये आदत हो जाए, फ़र्ज़ काम पहले करना, उठना है मस्जिद को जाना है, उठना है नमाज पढ़नी, रोज़ा रखना है, फ़राइज़ की अदायगी ये माँ का काम है। माँ अजा सुने फ़ौरन खड़ी हो जाए, सुस्ती काहली ना करें। देखो बेटे, मैं माँ हूँ तुम्हारी, मुझ पर फ़र्ज़ नहीं है जमात के साथ नमाज़ पढ़ना, तुम पर फ़र्ज़ है, जाओ बेटे, जाओ जाओ नमाज़ के, अबू के साथ जाओ या साथियों के साथ या भाई के साथ जाओ। बहरहाल इस तरीके से फ़राइज़ पर उभारना। इसी तरीके से माँ की एक बहुत अहम तरीन जिम्मेदारी, हलाल और हराम की तमीज़ बच्चों को बताना ताकि घर सही हो। हराम और हलाल, हलाल क्या है वाज़े हैं, हराम क्या है वादे हैं, अल हलाल उबय्यिनुन वल हराम उबय्यिनुन। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं हलाल चीज़ें वाज़े हैं, हराम चीज़ें वाज़े हैं, बच्चों को बताया जाए, ये माँ की जिम्मेदारी है। देखो बेटे ये हलाल है, देखो बेटे ये हराम है,
ताकि बच्चा हलाल करे, हराम से अपने आप को बचाए। अफसोस के साथ माँ अपनी जिम्मेदारी अदा नहीं कर रही है, वो बच्चों को नहीं तालीम देती है कि हलाल क्या है हराम क्या है। दुश्मन मीडिया के जरिए हराम को हलाल कर देता है, जो हराम चीज़ें उसको हलाल। मास्टरबेशन हलाल में, फिल्म देखना, गाना बजाना, गैर औरत को देखना नौज़बिल्लाह, या म्यूज़िक है इस किस्म के, बहुत सारी चीज़ें, या फहाशी के कपड़े, फहाशी के कपड़े, औरियानियत के कपड़े, ये सब तालीम हो रही है, ये सब तरबियत हो रही है। अगर माँ अपनी तरबियत नहीं करेगी, अपनी जिम्मेदारी का एहसास नहीं रखेगी और उनकी इस्लामी तरबियत नहीं करेगी तो दुश्मन अपनी तरबियत कर रहा है। लिहाजा सबसे पहली बात तो ये कि गलत चीज़ जो आ रही है उसको रोक दीजिए, स्टॉप कर दीजिए। आपको पता है ये चैनलों के जरिए बर्बाद हो रहे हैं बच्चे, फिल्म गाने बजाने सीरियल्स घरों की बर्बादी का एक अहम सबब बने हुए हैं। सबको मालूम है ये बच्चे डांस देखते हैं, बच्चे नाचते हैं, उसको नहीं पता डांस हराम है। बच्चा गाना सुनता है, गाना गाता है, बच्चे को नहीं पता गाना हराम है, लेकिन माँ गाना दिखा रही है, खुद देखती है और दिखा रही है, तो बच्चे से कैसे उम्मीद करेंगे कि वो कुरान की तिलावत सुबह शाम करेगा, वो कलामुल्लाह कैसे पढ़ेगा जब उसको फासिकों का फाजिरों का कलाम सुनाया जा रहा है और उसको याद दिलाया जा रहा है, बार बार उसको देख रहा है बच्चा। इस हराम कनेक्शन को पहले कट करना ये ज़रूरी है, इस चीज़ को ख़त्म करना गलत, क्योंकि वो गलत तरबियत करेंगे तो गलत तरबियत को रोकना, गलत तरबियत रुक गई, अब अच्छी तरबियत कीजिए, उसको कुरान सुनाइए, कुरान पढ़िए, उसको अच्छी चीज़ें बताइए इस्लामी, ये बहुत ज़रूरी है। हलाल हराम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाक़या तकरीबन सही बुखारी का वाक़या, हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला ने ठीक है सदक़े के खजूर रखे हुए थे, एक खजूर लेकर हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला ने एक खजूर का टुकड़ा लिया लेकर अपने मुँह में रखा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे ही देखे कहा कख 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 कख, यानी थूक दो, लिया तरहा हदीस के अल्फाज, ताकि वो थूक दें, क्योंकि जानते हैं ना मसला आले बैत पर सदका जायज़ नहीं है, सदका का खजूर था, वो सदक़े के खजूर थे, एक खजूर हुसैन रज़ी अल्लाह बच्चे थे, बच्चों को नहीं मालूम ना हलाल हराम क्या है, बच्चे को नहीं मालूम कि हलाल हराम क्या, वो लेकर अपने मुँह में रखे, प्यारे नबी सल्लम की नज़र पड़ी, नबी सल्लम ने फ़ौरन कहा कख कख थूक दो थूक दो, जैसे हम उर्दू में कहते थूक थूक बेटे थूक, तो उन्होंने थूक दिया। क्यों कहा नबी सल्लम ने, क्योंकि ये चीज़ हराम है। अब बच्चे को मालूम ये सदक़े के खजूर, हुसैन रज़ी अल्लाह को मालूम ये खजूर नहीं खाना, दूसरे खजूर खाना, ये हराम है वो हलाल है। सुभान अल्लाह, तरबियत देखिए, क्या ऐसी तरबियत हम कर रहे हैं, हलाल और हराम का फ़र्क बता रहे हैं बच्चों को, नहीं बता रहे, तो बच्चे को मालूम ही नहीं है। आपको मालूम कितने नौजवान ऐसे हैं जो समझते हैं थे कि एहतलाम होने के बाद, एहतलाम हो जाए तो खाली जो है नीचे का हिस्सा धो ले तो काफ़ी है, गुस्ल वाजिब नहीं। मुझसे खुद बाद लड़कों ने बताया, हम 35 साल के हो गए तब तक ऐसी गुस्ल कर रहे थे, गुस्ल नहीं कर रहे थे, हमको मालूम ही नहीं था कि एहतलाम होने से जो ये मसला, नहीं बताया गया बचपन में, माँ ने नहीं बताया। बहरहाल किसी भी तरीके से शर्म है अपनी जगह है, लेकिन एक तरीके से जो है बच्चे को तालीम दे दी जाए, उसको पता चल जाए कि क्या सही है क्या गलत है। लेकिन अफसोस के साथ ऐसी तरबियत नहीं हो रही है जिसकी वजह से बच्चे बर्बाद हो रहे हैं, हराम चीज़ों की तरफ आ रहे हैं। हराम चीज़ देखिए, एक तो शैतान अपना काम कर रहा है, शैतान दो किस्म के, शैतान अल जिन, शैतान अल इंस, जिन्नों के शैतान जो इंस औलाद आदम के दुश्मन हैं उनको जहन्नम के रास्तों पर लगा रहे हैं, और उसमें सबसे ज़्यादा मीडिया आज इस्तेमाल कर रहे हैं, मीडिया मीडिया मेरे भाई। इसी तरीके से दूसरी बड़ी चीज़ के इंसानों के शैतान, बुरे दोस्त, लड़कों के बच्चियों की सहेलियाँ, बच्चों को बताएं बेटे स्कूल जा रही हो ना, सहेलियाँ दो किस्म की होंगी, अच्छी बुरी। अच्छी सहेली जो बच्ची अल्लाह से, जो बच्ची सही कपड़े पहनती है, अल्लाह से डरती है, पर्दा करती है, नमाज पढ़ती है, मालूम है ना, अच्छी बच्ची मालूम होती है। अच्छी बुरी, बैड गर्ल गुड गर्ल, बच्चों को मालूम है, ये तफसील जाने की जरूरत नहीं है। गुड गर्ल से दोस्ती करना, गुड बॉय से दोस्ती करना, बच्चों को बताना क्यों, अलमरु अला दीनी खलील ही, आदमी इंसान अपने दोस्त के दिन पर होता है, तरबियत में इनका बहुत बड़ा हाथ होता है, बच्चों से सीखते भी हैं, बच्चे दोस्तों से सीखते हैं, अगर वो हराम करेंगे तो ये भी हराम करेगा। तो बच्चों की घर के माहौल को सुधारने में एक अहम जिम्मेदारी ये भी है कि उनके दोस्तों पर नज़र रखें माँ, कि मेरी बच्ची किन के साथ उठती बैठती है, मेरा बच्चा किन के साथ उठता बैठता है, क्योंकि वो हदीस में मिसालें, नबी सल्लम की मिसालें देकर बताए, देखो बेटे अच्छे दोस्तों से अच्छी दोस्ती करोगे तो अल्लाह के नबी ने इत्र वाले के साथ उठने बैठने की मिसाल दी है, जिससे फ़ायदा ही फ़ायदा इंसान को होता है, अगर बुरी दोस्ती करोगे तो वो कीर वाले का जो मसला है वो बताया जाए। तो इस तरीके से इस पर ख़ास नज़र हो माँ की, कि मेरी बच्चियाँ मेरे बच्चे किनके साथ उठ रहे हैं बैठ रहे हैं, इसका ख़ास ख्याल रखें, ताकि उनकी जैसे वो घर में सही तरबियत कर रही है तो दोस्त भी उनको सही चीज़ की तरबियत करें, उठना बैठना अच्छे लोगों के साथ। इसके बाद एक आखिरी अहम बात बताऊँ, मौजूदा दौर फितनों का दौर है, शुभात और शहवात के फितने, शहवात पर मैंने बता दिया आपको, शुभात के फितने, दीन के नाम पर शुभे, ये दाइश कैसा पैदा हुए, ये तकफीर का मनहज कैसे आ गया, ये इन्हराफ का मनहज कैसे आ गया, ये जिसको चाहे सल्फी बनाना, जिसको चाहे सल्फियत से निकालना, कहाँ से आ गया मनहज ये,
उनो सलफी है, उनो सलफी नहीं है, इनो सही है, इनो पहले सही नहीं थे, अब बदल गए, लास्ट ईयर उनो सलफी थे, इस साल सलफी नहीं है, लास्ट ईयर वो अहले, और अहले हदीस अलग होते हैं, सलफी अलग होते हैं, सलफी हम हैं, तुम लोग अहले हदीस हो। ये मसले, ये एक छोटी सी मिसाल दे रहा हूं, ऐसे और भी मसले हैं। ये जो फितने शुबहात के, दीन के नाम पर जो शुबे के फितने हैं, ये कहां से आ रहे हैं? ये आ चुके हैं और फैल रहे हैं। क्या माँ इस तरफ तवज्जो कर रही है कि अपने बच्चों को फितनों से बचाए? तो उसके लिए वहां क्या कर रही है? तो माँ के लिए मैं एक मशवरा दूंगा, क्योंकि मेरा वक्त भी खत्म हो रहा है, कि उलमा से अपने बच्चों को जोड़ दीजिए। जैसे आप जुबेल में हैं, आप खुश नसीब है जुबेल की माँ है, क्योंकि यहां उलमा इकराम माशाल्लाह मुरब्बी मुअल्लिम काम कर रहे हैं, उलमा मौजूद हैं आपके शहर में, और अल्लाह का फजल है कोई भी शहर हो, आप पाकिस्तान में हैं या हिंदुस्तान में हैं, वहां अहले इल्म जरूर होंगे इंशाल्लाह, एक तो मिलेगा ना तो अगर ना हो बस्ती में, गांव में, पड़ोस में जरूर मिलेगा। बच्चों की तरबियत में ये अहम रोल है, बच्चों को फितनों से, उनके अकीदे के फितने, उनके मनहज के फितने, अखलाक के फितने, शुबहात के फितने, शहवत के फितनों से बचाने के लिए जरूरी है कि आप अपने बच्चों को उलमा से जोड़िए, उलमा की मोहब्बत डालिए अपने बच्चों। बेटे वो आलिम है, देखो उनके साथ, देखो शेख मुख्तार, मैं मिसाल दे रहा हूं ऐसे, देखो वो शेख मुख्तार है, वो शेख, देखो बेटे जाओ उनके पास, जाओ बैठो, जा जोड़ना उलमा से, उलमा से जोड़िए। अगर उलमा से दूर होंगे पछताएंगे। इमाम लालकाई रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब में लिखते हैं, अब्दुल्लाह बिन मुस्लिम नाम का एक शख्स था, अब्दुल्लाह बिन मुस्लिम, वो अल्लामा इब्ने सीरीन रहमतुल्लाह अलैह के दुरूस में बैठता था। उसके बाद उसने अल्लामा इब्ने सीरीन रहमतुल्लाह अलैह के दुरूस बंद कर दिए। मुतज़िला, जो एक गुमराह फिरका है मुतज़िला, उनके साथ उठना बैठना उसने शुरू कर दिया। कौन? अब्दुल्लाह बिन मुस्लिम ने। उसके बाद उसको एक ख्वाब नजर आया, ख्वाब में उसने देखा कि वो उन लोगों के साथ है जो लोग प्यारे नबी मोहम्मद सल्लम का जनाजा उठाकर ले जा रहे हैं। किसका? प्यारे नबी मोहम्मद सल्लम का जनाजा। ताज्जुब हुआ उसको इस ख्वाब पर कि मैंने ये क्या देख लिया। उसने इमाम मालिक से इसका जिक्र किया रहमतुल्लाह अलैह। वो कहते हैं कि तुम किन के साथ उठ रहे हो, बैठ रहे हो, आजकल सोहबत तुम्हारी कैसी है? तो बता दिया अब्दुल्लाह बिन मुस्लिम ने कि मैं पहले अल्लामा इब्ने सीरीन रहमतुल्लाह के साथ था, अब मैं जो है मुतज़िला के साथ उठता बैठता हूँ। तो क्या जवाब दिया ख्वाब की ताबीर में? ख्वाब जो तुमने देखा कि प्यारे नबी सल्लम के जनाजे में जो लोग, जो नबी सल्लम का जनाजा उठाकर ले जा रहे हैं, उनके साथ तुम जा रहे हो, तो इस ख्वाब का मतलब ये है कि वो लोग, ये मुतज़िला, अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लम की लाई हुई शरीयत को दफन कर रहे हैं और तुम उनका साथ दे रहे हो। कितनी बड़ी बात है, गौर कीजिए। ख्वाब का मतलब बताया, अल्लाह के नबी सल्लम जो लेकर आए दीन अल्लाह की तरफ से, जो शरीयत, उसको ये दफन करना चाहते हैं। कौन? मुतज़िला, क्योंकि मुतज़िला गुमराह फिरका है, तो तुम उनके साथ दे रहे हो, ये मतलब है उस ख्वाब का। मालूम हुआ उलमा की सोहबत नहीं होगी तो आदमी भटक जाएगा, बर्बाद हो जाएगा। सहाबा उलमा थे, खवारिज दूर रहे। खवारिज सहाबा, अली हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की जिंदगी में एक जमात की शक्ल में खवारिज नमूदार हुए हैं ना, तो सहाबा से दूर रहे। अपने आप से सीखना, अपने दिलो दिमाग से सीखा, जैसे आज इंटरनेट से सीखते हैं। कहाँ है भाई उस्ताद? कोई उस्ताद नहीं है, बुक्स पढ़ के, सेल्फ स्टडीज, नक्को सेल्फ स्टडीज, सेल्फ स्टडीज। कौन है भाई आपके मुअल्लिम? हल्लका मिन सलफ? ला, कोई भी सलफ नहीं है उनके, बस ऐसी सेल्फी बन गए वो, सेल्फी होंगे, सलफी नहीं होंगे शायद। हल्लका मिन, नहीं उस्ताद नहीं, मुअल्लिम नहीं, सीखा नहीं, उलमा की सोहबत नहीं। खवारिज क्यों खवारिज बने? सहाबा से दूर रहे, अकीदे बर्बाद हो गए। जो सहाबा की सोहबत में रहे ताबईन बन गए। अगर आप ऐ माओ अपने बच्चों को फितनों से बचाना चाहती हो, उनको अहले इल्म की सोहबत में रखिए। इमाम अहमद इब्ने हम्बल रहमतुल्लाह अलैह के बारे में आता है, उनके दर्स में 5000 लोग बैठते थे, 5000 लोग, उनमें 500 लोग उनके स्टूडेंट शागिर्द थे, 4500 लोग अपनी इस्लाह करने के लिए इमाम अहमद इब्ने हम्बल रहमतुल्लाह अलैह के दर्स में बैठते थे। इमाम दहबी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं उलमा की सोहबत का फायदा, शख्सियतें उभरती हैं। इमाम दहबी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, एक मरतबा मेरे एक उस्ताद ने मुझसे ये कहा, तुम्हारी राइटिंग मुहद्दिसों की राइटिंग के जैसे लगती है, खत्तों का युशबी हो खत्तल मुहद्दिसीन, तुम्हारी जो खत है, तुम्हारी जो राइटिंग है, ये मुहद्दिसीन की राइटिंग है। ये बात मुझे बहुत अच्छी लगी। उसके बाद वो क्या बन गए? मुहद्दिस बन गए, फकीह बन। कितनी किताबें इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह की है। इमाम बुखारी की मिसाल मैं आपको दूं, कितने बड़े वक्त के इमाम गुजरे हैं, अमीरुल मोमिनीन फिल हदीस, कौन नहीं जानता इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह को। देखिए उलमा की सोहबत का असर कैसे होता है।
इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने सही जो लिखी सही हदीस पर जो किया सही सही बुखारी उसके बारे में कहते हैं, एक मरतबा हम मजलिस में थे किसके, यहया इब्ने मुईन रहमतुल्लाह अलैह के तकरीबन, नहीं इसहाक इब्ने राहवे, यहया इब्ने मुईन नहीं, इसहाक बिन राहवे रहमतुल्लाह अलैह की मजलिस में थे तो उन्होंने ये कहा लौ अल्लफ्तुम किताबन मुख्तसरन सहीहन मिन फी अहदीस रसूलुल्लाह सल्लम, उन्होंने अपने शागिर्दों से ये बात कही अगर तुम अल्लाह के नबी सल्लम की सही मुस्तनद हदीसों को अगर जमा कर दो मुख्तसर तो ये बहुत अच्छा होगा। फवका ذلك في قل في قلبي فألفت الصحيح, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह खुद कहते हैं मेरे उस्ताद इसहाक बिन राहवे रहमतुल्लाह अलैह की ये बात मेरे दिल में घर कर गई, मैंने सही हदीस की किताब मुख्तसर सही बुखारी लिख डाली। मालूम क्या हुआ शख्सियतें इमाम बुखारी वक्त के बन गए, दो अमीरुल मोमिनीन फिल हदीस लकब मिल गया, ये कैसे उलमा की सोहबत का असर, उलमा की सोहबत में अपने बच्चों को भेजिए मेरी माँ और बहनों, अल्लाह से डरिए अल्लाह से डरिए, इल्म इल्म हिफाजत करता है। हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं इल्म और माल अल इल्म खैरुम मिनल माल, इल्म माल से बेहतर है, और माँ की ख्वाहिश क्या होती है मेरा बच्चा खूब पैसे कमाना है ना, माँ की ख्वाहिश होती है अब्बा से ज़्यादा कमाना, अच्छा खूब पैसे कमाना है ख्वाहिश होती है ताकि सोना खरीद के लाए चांदी लाए अच्छे कपड़े मेरे लिए लाए जो मैं तमन्ना कर रही थी शोहर से ये सारी चीज़ें बेटा मुझको ला के दे। मेरी माँ और बहनों माल की मोहब्बत अपनी जगह है, माल एक ज़रूरत की चीज़ है उसको ज़रूरत के हद तक रखिए, फितनों से बचाने वाली चीज़ माल नहीं है। अल्लाह के नबी हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला कहते हैं अल इल्मु खैरुम मिनल माल फइन्नल माल तहफ़ज़ुहु वल इल्मु यहफ़ज़ुक, माल खैर इल्म माल से बेहतर है इसलिए कि माल की तुमको हिफाजत करनी पड़ती है, इल्म तुम्हारी हिफाजत करता है, इल्म तुम्हारी हिफाजत कर बताता नहीं ये ख़वारिश का खुरूज है दूर रहो, ये जो है गलत अकीदा है, ये शिर्क है, ये बिदत है, ये गैर इस्लामी तरीक़ा है, ऐसा बोलना सही नहीं है, ऐसा करना सही नहीं है, अल्लाह अकबर, ये बोलेंगे तो अल्लाह नाराज़ हो जाएगा, ये करेंगे तो अल्लाह नाराज़ हो जाएगा, बस इल्म हिफाजत करेगा हर जगह, वल्लाह इल्म हिफाजत करेगा, दुनिया में कभी इल्म से खसारा ना हुआ है ना क़यामत तक कभी हो सकता है। वो हदीस जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया इत्तखज़ अन्नास रुसन जुहाला, उस हदीस की तशरीह में उलमा कहते हैं जितना माजी में दलालतें गुमराहियाँ हुई हैं जो आज हो रही हैं जहालत की वजह से हैं, इल्म से कभी खसारा नहीं हुआ है, इल्म से हमेशा फ़ायदा ही होता है, इसीलिए रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह से मांगते थे हमारे बच्चों में इल्म दीजिए। बात मेरी ख़त्म हो रही है, वक्त मुझे जो दिया गया था ख़त्म हो रहा है मेरा वक्त, अब माँ मैं औरतों से गुजारिश करता हूँ अल्लाह से डरिए, अभी भी कुछ नहीं गया है। अब बोलेंगे नहीं मेरे बच्चे तो बड़े हो गए अब कैसे, तो नहीं अभी भी कर सकते कोई मसला, ऐसे बहुत सारे सलफ़ के वाक़ियात हैं जो 30 साल 40 साल के बाद जो है उनकी ज़िंदगी में बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ दीनी तब्दीलियाँ आई हैं भाई, दीनी तब्दीलियाँ आई हैं 30 साल 40 साल के बाद, लिहाजा ना उम्मीद नहीं होना, अल्लाह से रुजू करें, अल्लाह से ताल्लुक़ कायम करें, अपनी इस्लाह करें। देखिए क्या आप चाहती हैं कि आपके बच्चे जहन्नम में जाएं, जवाब ये सवाल कैसे कर रहे हैं पूछेंगे लोग, कोई माँ नहीं चाहती कि उसका बच्चा जहन्नम में जाए, अपने बच्चों को जहन्नम से बचाने के लिए आप क्या कर रही हैं, दुश्मन जहन्नम की राहों पर आपके बच्चों को लगा रहा, घर को तबाह और बर्बाद कर दिया गया, जो चीज़ें तबाह कर रहे हैं उसको कट कर दीजिए पहले, कट आज से कट, नो बच्चे रोएंगे नहीं मम्मा आप नहीं चाहते कल तक अच्छे अच्छे मूवीज देखते थे अब रो रही हैं आप, गलत हो गई हैं गंदी, बच्चे को बोलने दिए बच्चा बच्चा है उसको क्या मालूम, कट कर दीजिए हर वो रास्ता जो बुराई की तरफ ले जा रहा है, कट कनेक्शंस कट, एक दूसरा सही कनेक्शन देना, उलमा से जोड़ो इल्म से जोड़ो अकीदे की तरबियत करो इस्लामी तरबियत करो सुन्नतें बताओ, वल्लाही एक घर ठीक होगा ऐसे कई घर ठीक होंगे, घर ठीक होंगे माशरा ठीक होगा, माशरा ठीक होगा अल्लाह की रहमतें आएंगी बारिशें होंगी अल्लाह खुश होगा अल्लाह राज़ी होगा अल्लाह हमारी हिफाजत करेगा, लिहाजा बहुत ज़रूरी इस तरफ खास तवज्जो देना और इसमें बहुत बड़ा रोल वल्लाह ही कहता हूँ माएँ कर सकते हैं, कसम अल्लाह की मैं भी बच्चा हूँ ये भी सब हैं, आप याद कीजिए अपनी अम्मी के जुमले याद होंगे ना, बस बच्चे माँ का जुमला जो है टच करता है भाई दिल को, माँ माँ है सुभान अल्लाह, माँ मिसयूज़ ना करे अपनी ममता को, गलत इस्तेमाल अपनी ममता का ना करें, अल्लाह से डरिए, कल पूछे जाएंगे याद रखना वही हदीस बार बार वही हदीस वलमरत रायतुल फी बैति ज़ौजिहा वहिया मस वलदिहा जैसे वहिया मसूलतुन अन रायतिहा, अल्लाह ताला जो है क़यामत के दिन पूछेगा आप क्या जवाब लेकर जाने वाली हैं, क्या तैयारी माँ और बहनों ने किया है, ज़रा सोच लें आज, आज ये प्रोग्राम हो रहा ना ख़त्म हो रहा ना प्रोग्राम है, आज सोच लें कि अब तक आपने क्या किया है और आगे क्या करना है, मरना है अल्लाह के पास जाना है, क्या जवाब लेकर जा रही हैं, क्या अपनी ज़िम्मेदारी को कमा हक़ हो अदा किया जा रहा है या नहीं, अल्लाह से डरें तौबा करें, तौबा करने से अल्लाह ताला माफ़ कर देता है गुनाहों को, और इस्लाह कैसे हो इस सिलसिले में काफ़ी जैसे मैंने कुछ चीज़ें बताई अकीदे की इस्लाह सुन्नत के वक़्त ये जो कुछ बातें थी जो जमा करके मैंने आपकी खिदमत पेश की उस पर तवज्जो दें, उलमा से जोड़ दीजिए माशाल्लाह, अल्लाह से दुआएं कीजिए इंशाल्लाह बच्चे आपके ठीक हो जाएंगे, और हमारी भी दुआ है
हमारे बच्चों के लिए, हमारे लिए, आपके लिए, सबके लिए अल्लाह ताला हम सबको डरने की तौफीक अता फरमाए। सबसे पहली जो बुनियादी बात बताई गई थी, जिम्मेदारी का एहसास अपने अंदर हमको पैदा करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हमारी माँ और बहनों को तौफीक दे कि वो अपनी इस्लाह करें, अपने बच्चों की इस्लाह करें, अपने आप को, अपने घर वालों को जहन्नम की आग से बचाएं। अल्लाह ताला हम सबको इसकी तौफीक अता फरमाए। आमीन। वा आखिरु दावाना अल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।